ठीक। इन दिस सेशन वी शैल डिस्कस अबाउट व्हील्स राइट प्रोटेक्शन WSP। Can anyone of you have the idea what is the importance of addition in brake system of rolling stock? Okay, what is the force of addition in case of wheel and track? What is the force of addition between wheel and track? It is a traction force, sir. Traction force which you use to pull that interface which occurs in between the interface of the wheel. आपका आवाज जो है नॉट आ नहीं रहा है। द फोर्स आप में से और कोई बताना चाहेगा फोर्स ऑफ एडिशन क्या है व्हील एंड ट्रैक के बीच में? सर फ्रिक्शनल फोर्स सर, एडहेसिव फोर्स है ना सर? है एडहेसिव फोर्स। हाँ एडहेसिव फोर्स ये किस किनका रिजल्टेंट है? इट इज रिजल्टेंट ऑफ विच टू फोर्सेस? वेट एंड ट्रैक्शन फोर्स सर। आपका ट्रैक है और व्हील है, so is a force of addition, it is a resultant of two forces. One is the vertical weight, another is the frictional force between the wheel and the track. Wheel and track ke beech mein jo frictional force of wo and the weight of the which is coming on that wheel, vertical weight, in dono ka resultant, that is known as force of addition. In order to enhance the force of addition, we have two option, either to increase the dead weight or to increase the coefficient of friction. To increase the friction, that can be increased by increasing the using the material which is having higher coefficient of friction. There are only these two means by which we can increase the force of addition. Now what is the importance of this force of addition in brake system of rolling stock? Anyone have the idea? It enables to maintain correct rolling of wheel. पगा जी आपका आवाज साफ नहीं आ रहा, या तो मेरा एक मिनिमाइज द ब्रेकिंग डिस्टेंस सर, मिनिमाइज द ब्रेकिंग आई थिंक इट इज। मेरा सिस्टम में तो प्रॉब्लम नहीं है, मेरे यहां तो माइक पूरा फुल वॉल्यूम है। आप लोग या तो माइक थोड़ा सा जोर से बोले, मेरा आवाज साफ आ रहा है? यस सर, वॉइस इज ऑडिबल। एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? यस सर, यस सर, यस सर, यस सर। अब आपका आवाज आया, यू आर ऑडिबल अयूब जी, आप कंटिन्यू करें। आपका योर ब्रेकिंग फोर्स शुड नॉट डोमिनेट द फोर्स ऑफ एडिशन। द इंस्टेंस व्हेन द ब्रेकिंग फोर्स डोमिनेट द फोर्स ऑफ एडिशन, द व्हील विल एंटर इनटू इट्स स्लाइड जोन सर। The moment where the instance where the braking force dominates the force of addition, the wheel will enter into a slide zone. After that, any increase in the braking force, that will be in vain. The vehicle will not be stopped because of the braking force. It will be stopped because of the friction between the wheel and the track. Once the wheel has entered into a slide zone, जब आप braking force लगाते हो तो हमें ये जब तक braking force force of addition से कम है तब तक वो जो है व्हीकल को रोकने का काम करेगा। द मूवमेंट द ब्रेकिंग फोर्स डोमिनेट्स द फोर्स ऑफ एडिशन, द व्हील विल एंटर इनटू अ स्लाइड जोन। जब व्हील एक बार स्लाइड जोन में एंटर कर जाएगा, उसके बाद आप ब्रेकिंग फोर्स कितना भी इंक्रीज करते रहें, इट विल बी इन वेन एंड इट विल नॉट बी यूटिलाइज्ड फॉर स्टॉपिंग द व्हीकल। द व्हीकल विल स्टॉप बिकॉज ऑफ द फ्रिक्शन बिटवीन द व्हील एंड द ट्रैक। इज इट ओके?
WSP पढ़ने से पहले हमें ये चार तरह के मोशन है जो व्हील परफॉर्म करता है. वन इज कॉल्ड एज स्लिप, अनदर इज कॉल्ड एज रोल, थर्ड वन इज स्लाइड एंड फोर्थ वन इज स्किड. एनी वन ऑफ द आइडिया अबाउट दीज फोर मोशंस व्हिच द व्हील इज परफॉर्मिंग व्हाइल रोटेटिंग? यस सर. सर व्हाट सर? हाँ प्रवीण जी बोलिए. हेलो. हाँ प्रवीण सर, क्वेश्चन सर. स्लीप, रोल, स्लाइड एंड स्किड. व्हेन द व्हील इज रोटेटिंग इट शैल बी परफॉर्मिंग एदर ऑफ दीज फोर मोशंस. एनीवन हैव द आइडिया व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन स्लीप, रोल, स्लाइड एंड स्किड? यस सर, आई हैव एन आइडिया. व्हेन angular velocity of a wheel is equal to linear velocity. Yeah. When it is, they can be related with the equation v equal to r omega. Yeah. When both are equal, we can say that the wheel is rolling. Yeah. Then, Vijay Kumar ji, you are very correct about rolling. What about the other? Yes, sir. About slipper. Angular velocity of a wheel is very much higher compared to linear velocity. That means omega is far greater than v, linear velocity. That is, in that condition, we will say that wheel is slipping. Yeah, when the angular velocity is very high, whereas the linear velocity of the wheel in comparison to the linear velocity of the wheel, then the wheel is said to have entered into a slip zone. Okay. Now, what about slide and skid? I can say about skid, sir. Now, skidding is just linear velocity is there, but there is no angular velocity. That means rolling up means wheel is not rotating, but train is stopped. This occurs when brakes are applied. That is called skid or slide. Skid, sir. No. When your angular velocity is less than the linear velocity, the wheel that time it is called as skid. It means the wheel is rotating, but the linear velocity of the wheel is more than the angular velocity of the wheel. Then it is called as skid. But when the wheel is not rotating at all, but performing linear velocity, then it is called as slide. That means v omega equals zero, v equal to. Now in terms of v is equal to r omega, suppose this is a wheel of radius r moving with an angular velocity omega. Then the linear velocity which the wheel should perform is equal to v is equal to r omega. If the actual linear velocity of the wheel is equal to r omega, it means there is no loss of motion. Whatever the rotation of the wheel, that is converted into linear velocity. It is called as rolling, true rolling. Is it okay? Okay, sir. When the linear velocity performed by the wheel is equal to r omega, it means there is no loss of motion. Whatever the rotation of motion, that is converted into linear velocity. Now, the other two cases are when v is less than r omega. Or v is greater than r omega. These are the two conditions, na? Yes, sir. This is v is less than r omega. It means the wheel is rotating, but the rotation of the wheel that is not completely converted to linear velocity, there is loss of motion. Loss of motion due to the rotation of the wheel that is not completely converted into linear velocity. The wheel is supposed to have entered into a slip zone. When your linear velocity is less as compared to the velocity which would have been performed because of the rotation of the wheel, then it is called as slip. अब slip का जो है इसमें होता है कि जैसे अपना अगर आपने freight stroke में देखा होगा कि load पीछे है और gradient पे कहीं locomotive खड़ा हुआ है, अब gradient पे initially start करता है तो उसका wheel जो है slip करता है, rotate कर रहा है, but it is not able to perform the linear velocity. The wheel is performing the angular velocity, but the angular rotation of the wheel that is not converted into linear velocity. तो उसके लिए क्या करते हैं हम? एक्चुअली वहां पे क्या रहा, फोर्स ऑफ एडिशन आपका कम हो गया, तो इनहेंस द फोर्स ऑफ एडिशन व्हाट वी डू, वी स्प्रे सैंड. बाय स्प्रेइंग द सैंड द ग्रैनुल्स ऑफ द सैंड जो है वो जो है दे इंक्रीज द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन व्हील एंड द ट्रैक.
तो आपका कोएफिशिएंट फ्रिक्शन एनहांस हुआ, दैट इज यू आर एनहांसिंग द फोर्स ऑफ एडिशन, और उससे एक बार व्हील जो है लीनियर वेलोसिटी परफॉर्म करना, रोटेशन के साथ साथ लीनियर वेलोसिटी परफॉर्म करना शुरू करता है, तो उसके बाद नॉर्मल रोलिंग में आ जाता है। दिस इज वी इज लेस देन आर ओमेगा, इट इज कॉल्ड एज स्लिप, इज इट ओके? ओके सर। अब दूसरा कंडीशन है व्हेन वी इज ग्रेटर देन आर ओमेगा, इट मींस द लीनियर वेलोसिटी परफॉर्म बाय द व्हील इज मोर देन द वेलोसिटी व्हिच वुड हैव बीन परफॉर्मड बिकॉज ऑफ द रोटेशन ऑफ द व्हील, इट मींस देयर इज सम एक्सटर्नल फोर्स व्हिच इज एक्टिंग ऑन द व्हील व्हिच इज कॉजिंग इट टू परफॉर्म द लीनियर वेलोसिटी more than the velocity which would have been performed because of the rotation of the wheel. अब ये आपको एक केस बताता हूँ, जैसे आपका एक रेग है जिसमें एक पर्टिकुलर कोच है जिसमें पार्शियल ब्रेक बाइंडिंग है, the locomotive is dragging that rake, तो rest of the wheels they are rotating and perform the linear rotating as per the drag force created by the locomotive, but एक कोच जिसमें पार्शियल ब्रेकिंग है उसका व्हील जो है सभी व्हील्स के अकॉर्डिंगली रोटेट नहीं कर पाएगा, बट बिकॉज ऑफ ड्रैगिंग ऑफ द रेक ये व्हील भी सेम लीनियर वेलोसिटी परफॉर्म करेगा जो अदर कोचेस कर रहे हैं, अदर कोचेस के व्हील कर रहे हैं, होगा ना? यस सर। दैट इज कॉल्ड एज स्लाइड, इट मींस व्हेन द एंगुलर लीनियर वेलोसिटी ऑफ द व्हील इज ग्रेटर देन आर ओमेगा बट ओमेगा इज नॉट जीरो, it is called as slide. अब इसमें भी एक केस, v is less than r omega, it means it is called as the wheel has entered into a slip zone. When linear velocity becomes zero, इस केस में when v is less than r omega, एक कंडीशन क्या होगा, v कम होते होते क्या हो जाएगा, when v becomes zero, then it is called as true slip. यहाँ पे when v is less than r omega, the wheel has entered into a slip zone. But when v becomes zero, it means there is no linear velocity, the wheel is rotating at its own location. Then it is called as true slip. True slip mein kya hoga? The point of contact of the wheel is changing every moment, but the point of the contact of the track is stationary. Aisa hi hoga na? Yes, sir. Jab true slip hoga, the point of the contact of the wheel is changing every moment. Kyunki wheel jo hai rotate kar raha hai. But it is not performing the linear velocity, therefore the point of contact of the track is stationary. Because of this, wear and tear will take place both on the wheel and the track, but the wear and tear on the circumference of the wheel will be uniform. Jab true slip hoga, whereas the wear and tear on the track that will be at a particular location or exaggerate view mein usme bole, to wo ek tarah se ट्रैक में इस तरह का डेंट मार्क कर देगा एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट। जो ट्रू स्लिप जब होगा अगर लंबे समय तक हुआ तो इट विल काज ए डेंट मार्क ऑन द ट्रैक, इज इट ओके? ओके सर। अब दूसरा कंडीशन है व्हेन वी इज ग्रेटर देन आर ओमेगा, अब वी इज ग्रेटर देन आर ओमेगा इसका मतलब ओमेगा कम हो रहा है, जब व्हेन एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द व्हील इज लेस एज कंपेयर टू द लीनियर वेलोसिटी परफॉर्म्ड बाय द व्हील, द व्हील इज सपोज्ड टू हैव एंटर्ड इनटू अ स्लाइड जोन, बट व्हेन एंगुलर वेलोसिटी बिकम्स ओमेगा, ओमेगा बिकम्स जीरो, व्हेन एंगुलर वेलोसिटी बिकम्स जीरो इट मींस द व्हील इज नॉट रोटेटिंग एट ऑल, बट बिकॉज ऑफ द एक्सटर्नल फोर्स द कोच इज परफॉर्मिंग अ लीनियर वेलोसिटी। ये कैसा केस होगा कि एक कोच में कंप्लीट ब्रेकिंग हो गया, ब्रेक बाइंडिंग हो गया और बाकी के कोचेस का ब्रेक्स रिलीज्ड है, लोकोमोटिव इज ड्रैगिंग दैट रेक, इस पर्टिकुलर कोच का जो व्हील जो है इट इज नॉट परफॉर्मिंग एनी रोटेशनल मोशन बिकॉज बट बिकॉज ऑफ द एक्सटर्नल फोर्स द कोच इज बीइंग ड्रैग, तो दैट इज कॉल्ड एज, सॉरी मैं यहां पे गलत बोल गया, दिस इज कॉल्ड एज स्किड, when v is greater than r omega it is called as skid, and when omega becomes zero then it is called as slide. Is it clear? The four motions, participants? Yes, yes sir. When omega equals zero then it is called slide only, no? Yeah, it is called as slide. It means the wheel is not rotating at all and it is performing the linear velocity. So, isme slide mein kya hoga? The point of the contact of the track is changing every moment, but the point of the contact of the wheel is stationary.
ऐसा ही होगा ना स्लाइड में. यस सर. द पॉइंट ऑफ द कॉन्टैक्ट ऑफ द ट्रैक इज स्टेशनरी इज चेंजिंग एवरी मोमेंट बट द पॉइंट ऑफ द कॉन्टैक्ट ऑफ द व्हील इज स्टेशनरी. तो इसमें वियर एंड टीयर विल टेक प्लेस बोथ ऑन द व्हील एंड द ट्रैक बट ऑन द ट्रैक द वियर एंड टीयर विल बी यूनिफॉर्म वेयर एज द वियर एंड टीयर ऑन द व्हील दैट विल बी एट ए पर्टिकुलर लोकेशन दैट इज अ पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे होगा एंड इट विल रिजल्ट इन टू फ्लैट टायर ऑफ द व्हील. होगा ऐसा? Yes, sir, होगा सर. ठीक है. तो आपका स्लिप जो था ट्रू स्लिप में क्या होता है द पॉइंट ऑफ द कॉन्टेक्ट ऑफ द ट्रैक इज स्टेशनरी वेयर एज द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट ऑफ द व्हील इज चेंजिंग एवरी मोमेंट इट इज कर्जिंग ए डेंट मार्क ऑन द ट्रैक. और जो स्लाइड है ट्रू स्लाइड जो है उसमें इट इज काजिंग फ्लैट व्हील द पॉइंट ऑफ द कॉन्टेक्ट ऑफ द ट्रैक इज चेंजिंग एवरी मोमेंट बट द पॉइंट ऑफ द कॉन्टेक्ट ऑफ द व्हील इज स्टेशनरी देयरफॉर इट इज काजिंग फ्लैट व्हील. दिस फ्लैट व्हील दैट हैज बीन कंसीडर्ड एज मोर डेंजरस क्योंकि एक बार अगर फ्लैट व्हील हो गया उसके बाद इट इज अलाउड टू रोटेट ड्यूरिंग रोटेशन व्हेन एवर दिस फ्लैट व्हील कम्स इन कॉन्टेक्ट विद द ट्रैक तो वो हैमरिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा हाई स्पीड पे. जब हैमरिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा इट विल डैमेज द ट्रैक इट विल डैमेज द बोगी कंपोनेंट एंड इट विल कॉज डिसकंफर्ट टू द पैसेंजर राइडिंग कंफर्ट जो है उसको खराब करेगा ये. Therefore, this slide that has been considered the most dangerous, और इसी को prevent करने के लिए WSP, wheel slide protection, उसका basic intention wheel को slide से protect करना है. Is it okay? Okay sir. Okay sir. तो ये चारों motion के बारे में किसी को कोई doubt? Because these four motions are very essential to be understood in order to understand the concept of WSP. Is it okay? Yes, sir. As I told you, your static force, that is the force of addition, that should always dominate over the breaking force. When the instance where the breaking force dominates the force of addition, the wheel will enter into a slide zone, and slide zone mein enter hote hai, yani pehle wo skip karega, baad mein jab complete uska rotation band ho jayega, to us पहले स्किप जोन में जाएगा स्किप करेगा और फिर कंप्लीटली स्लाइड करेगा वो. तो वंस द व्हील एंटर्स इनटू अ स्लाइड जोन द ब्रेकिंग फोर्स इंक्रीज इन ब्रेकिंग फोर्स विल बी इन वेन इट विल नॉट बी यूटिलाइज्ड फॉर स्टॉपिंग द व्हीकल और व्हीकल को स्टॉप करने के लिए द फोर्स फ्रिक्शनल फोर्स दैट विल ओनली प्ले द रोल. अब इस केस में ऐसा होता है कि व्हेन wheel is on the verge of sliding yani when the instance where the braking force is on the verge of dominating the force of addition agar usi samay aap brake release kar dijiye the wheel will start rotating the moment it starts rotating again you apply the braking force with a small amount of braking force the wheel will stop immediately. ye aapne apne automobiles ya two wheeler ya four wheeler mein bhi dekha hoga aap high speed pe ja rahe hain achanak aapne brake lagaya the moment where the wheel is on the verge of sliding aap brake release kar dijiye wheel wapas se rotate karna shuru karega halka sa brake lagaiye aapka vehicle wahi ruk jayega agar slide karte hue aapne brake release nahi kiya to aapka distance increase ho jayega vehicle jo slide karte hue jayega aur it will stop because of the friction between the road and the wheel jo rubber tire hai aur wheel ke beech mein friction hai uske karan rukega aapka braking distance enhance ho jayega. तो ब्रेकिंग डिस्टेंस को ऑप्टिमाइज करने के लिए द मोमेंट वेयर द ब्रेकिंग फोर्स डोमिनेट द फोर्स ऑफ एडिशन द ब्रेकिंग फोर्स शुड बी रिलीज्ड एंड वंस द व्हील इज अगेन स्टार्ट रोटेटिंग अगेन द ब्रेकिंग फोर्स शुड बी अप्लाइड सो दैट बाय स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्रेकिंग फोर्स द व्हीकल कैन बी स्टॉप. तो WSP बेसिकली यही काम करता है व्हेन द इंस्टेंस वेयर द ब्रेकिंग फोर्स डोमिनेट द फोर्स ऑफ एडिशन जो है वो WSP सॉफ्टवेयर जो है डंपाल को मैसेज देता है रिलीज द ब्रेक्स डंपाल उसके ब्रेक्स रिलीज करता है व्हील वापस से रोटेट करना शुरू करता है जैसे ही वो रोटेट करना शुरू करता है अगेन WSP गिव द मैसेज टू द डंपाल टू एनहांस द BC प्रेशर तो BC प्रेशर को एनहांस करता है और ब्रेक अप्लाई होते हैं और व्हीकल वहीं रुक जाता है तो व्हीकल को वो स्लाइड होने से बचाता है. अच्छा एक ये फ्लैट टायर दो कारण से होता है एक तो होता है ब्रेक बाइंडिंग के कारण एक होता है व्हील स्लाइडिंग या व्हील स्किडिंग के कारण दोनों में क्या फर्क है ब्रेक बाइंडिंग कब होता है ड्यूरिंग द एप्लीकेशन ऑफ ब्रेक या ड्यूरिंग द रिलीजिंग ऑफ द ब्रेक्स रिलीजिंग ऑफ द ब्रेक्स सर या बिकॉज ऑफ द ईल इफेक्ट्स इन द रिलीजिंग जो है उसके कारण इल रिजल्ट्स ऑफ द
ड्यूरिंग द रिलीजिंग ऑफ द ब्रेक्स जो है उसमें अगर ब्रेक रिंग अरेंजमेंट जाम हो गया, कुछ हो गया, ब्रेक सिलेंडर जाम हो गया, उसके कारण आपका ब्रेक बाइंडिंग होता है. जबकि व्हील स्लाइडिंग या व्हील स्किडिंग कब होता है? ड्यूरिंग एप्लीकेशन ऑफ ब्रेक्स या ड्यूरिंग रिलीजिंग ऑफ ब्रेक्स? एप्लीकेशन ऑफ ब्रेक्स. ड्यूरिंग एप्लीकेशन ऑफ ब्रेक, ये ध्यान रखिए, व्हील स्लाइडिंग या व्हील स्किडिंग दैट अपीयर्स ड्यूरिंग द एप्लीकेशन ऑफ ब्रेक्स व्हेन योर ब्रेक फोर्स डोमिनेट्स द फोर्स ऑफ एडिशन. इज इट क्लियर? यस सर. जब आपका ब्रेक फोर्स फोर्स ऑफ एडिशन को डोमिनेट करेगा उस समय व्हील स्किड या स्लाइड करेगा. तो व्हील स्किडिंग और स्लाइडिंग इज ए स्पॉन्टेनियस रिजल्ट नॉर्मली अपीयर्स ड्यूरिंग द ब्रेक एप्लीकेशन एंड ब्रेक बाइंडिंग एंड इल रिजल्ट विच नॉर्मली अपीयर्स ड्यूरिंग द रिलीजिंग ऑफ द ब्रेक्स व्हेन द ब्रेक्स आर रिलीज्ड विद सम डिफेक्ट्स. तो आपका व्हील दोनों केसेस में फ्लैट टायर होगा. व्हील स्किडिंग क्या, व्हेन एडिशन बिकम्स इनसफिशिएंट विद रिस्पेक्ट टू द इंटेंसिटी ऑफ द ब्रेक एप्लीकेशन आपका व्हील स्लाइड करेगा. और व्हील स्लाइड करेगा अब कैन आल्सो अपीयर इन द केस ऑफ जब ब्रेक बाइंडिंग होता है उस समय ब्रेक बाइंडिंग में बेसिकली क्या होता है, आपका व्हील का रोटेशन बंद हो गया और एक्सटर्नल फोर्स उस कोच को ड्रैग कर रहा है तो आपका वो फ्लैट टायर होगा. तो ब्रेक बाइंडिंग के कारण भी आपका फ्लैट टायर हो रहा है, व्हील बाद में ब्रेक बाइंडिंग के कारण भी बाद में व्हील स्लाइड कर रहा है. पर स्लाइडिंग इफेक्ट जो आएगा बेसिकली दैट इज व्हेन द ब्रेकिंग फोर्स डोमिनेट द फोर्स ऑफ एडिशन. इज इट ओके सर? अच्छा, ब्रेकिंग सिस्टम का रिक्वायरमेंट हमें क्यों है? व्हाई द ब्रेकिंग सिस्टम इज रिक्वायर्ड? Braking system is required for whenever we want to stop the train at exact position, then braking system is required, sir. Okay, agree. Aur kuch? Main bolta hu ki braking force, brake system jo hai, hame jo hai brake system vehicle ko maximum design speed ke speed par run karne ke liye bhi braking system, efficient braking system hame chahiye. आपको एक बाइक दे दिया जाता है और उसमें बताया जाता है कि इसमें ब्रेक फेल है एंड आपको बोला जाता है कि वेजिटेबल मार्केट आप इसको लेके जाइए. आप लेके जाएंगे उसको? नो सर. क्योंकि आपका जो है जो स्पीड जो है आप जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं है कि इसका जो ये रन करिए उस समय मैं जहां चाहूं ब्रेक लगाऊं व्हीकल रुक जाएगा तो आप उसको ड्राइव नहीं करेंगे. तो व्हीकल को मैक्सिमम डिजायर्ड स्पीड पर रन करने के लिए भी आपको एफिशिएंट ब्रेकिंग सिस्टम चाहिए. जब आपको ये कॉन्फिडेंस रहेगा कि हाँ मैं इतनी स्पीड पे चल रहा हूं और यहां पे ब्रेक लगाऊंगा तो इतने डिस्टेंस से मेरा गाड़ी रुक जाएगा तब आप उतने स्पीड पे चलेंगे. व्हीकल आपका जो है बाइक जो है 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चलने के लिए कंपेटेबल है. आप वेजिटेबल मार्केट में जब आपको मालूम कि मैं ब्रेक लगाऊंगा इतनी दूर में रुकेगा इसलिए आप स्पीड वहां पे 20-30 का रखेंगे, आप 60 नहीं लेके जाएंगे. अच्छा, एक रेलवे में कॉन्सेप्ट है इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस, इसके बारे में किसी को कुछ आइडिया है? ईबीडी इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस कितना होता है कोचिंग स्टॉप के लिए और क्या होता है ये? 1200 मीटर्स. कितना? 1200 मीटर्स. बिल्कुल 1200 मीटर्स, वेरी करेक्ट. ये 1200 मीटर्स में इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस बेसिकली क्या है, इसका डेफिनेशन? आफ्टर अप्लाइंग द ब्रेक व्हेन ट्रेन विल स्टॉप इट इज कॉल्ड इरिस्पेक्टिव ऑफ द टाइप ऑफ द कोचिंग स्टॉक दैट इज वेदर इट इज एलएचबी और आईसीएफ. इरिस्पेक्टिव ऑफ द टाइप ऑफ द कोचिंग स्टॉक, इरिस्पेक्टिव ऑफ द नंबर ऑफ कोचेस इन द रेक, इरिस्पेक्टिव ऑफ द स्पीड ऑफ द रेक, द कंप्लीट रेक दैट शुड स्टॉप विद इन अ डिस्टेंस ऑफ 1200 मीटर्स व्हेन द ब्रेक्स आर अप्लाइड इन एनी सिचुएशन. Is it clear? तो आपका चाहे वो LHB का रेक हो, चाहे ICF का रेक हो, चाहे वो 120 की स्पीड पे चल रहा है, चाहे वो 160 की स्पीड पे चल रहा है, उसके रेक में 16 कोच का रेक है, 22 कोच का रेक है या 25 कोच का रेक है, सभी कंडीशंस में इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस 1200 मीटर्स है. तो इरिस्पेक्टिव ऑफ द टाइप ऑफ द रेक, इरिस्पेक्टिव ऑफ द नंबर ऑफ द कोचेज इन द रेक, इरिस्पेक्टिव ऑफ द स्पीड ऑफ द रेक, द कंप्लीट रेक शुड स्टॉप विद इन अ डिस्टेंस ऑफ 1200 मीटर्स. ये इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस है जो कोचिंग स्टॉक के लिए डिफाइंड है. इज इट ओके?
तो आपका एलएचबी और आईसीएफ में स्पीड किसका ज्यादा है? एलएचबी सर, एलएचबी का ज्यादा है। तो और इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस दोनों के लिए सेम रखा हुआ है 1200 मीटर्स, तो आपका ब्रेकिंग फोर्स किसमें ज्यादा होगा? एलएचबी में ज्यादा, एलएचबी में ज्यादा होगा। इसीलिए एलएचबी में देयर आर इंस्टेंसेस, देयर आर चांसेस दैट द ब्रेकिंग फोर्स में डोमिनेट द फोर्स ऑफ एडिशन, और ऐसा होगा देन द व्हील विल इंटर इनटू ए स्लाइड जोन, और स्लाइड जोन में चला जाएगा, तो उसके बाद इट विल रिजल्ट इनटू फ्लैट टायर and the braking force will not play any part in stopping the vehicle, the vehicle will be stalled because of the friction between the wheel and the track. So isliye LHB ke andar WSP system ka provision kiya gaya, ICF mein nahi tha, ICF mein nahi tha, LHB mein WSP system ka provision kiya gaya hai. Ab braking system ka requirement, braking control to loco pilot and guard, jo apna कोचिंग स्टॉक है उसमें जो है ब्रेकिंग का पावर किस किस के पास है? ब्रेक अप्लाई करने का जो है फिजिबिलिटी किस किस के पास है? लोको पायलट एंड गार्ड, लोको पायलट गार्ड एंड पैसेंजर, पैसेंजर आल्सो। आपका लोको पायलट बाय ऑपरेटिंग द A9 वाल्व ही कैन अप्लाई ब्रेक्स, गार्ड बाय ऑपरेटिंग द गार्ड इमरजेंसी वाल्व ही कैन अप्लाई ब्रेक्स, पैसेंजर इन केस ऑफ इमरजेंसी can operate the PES passenger emergency alarm system by operating the PESD passenger emergency alarm signal device, wo jo hai ICF mein jo chain system hota tha LHB mein handle hai, usko operate karke passengers can also apply the brakes. ye Indian Railway Act mein provision kiya gaya hai, in case of emergency the passenger should have also have the accessibility to brakes, apply brakes. is usi ke provision ke तहत ये पीएवी और पीएसडी जो है हर कोचिंग स्टॉक में लगा हुआ है। द ब्रेकिंग सिस्टम शुड बी फेल सेफ। फेल सेफ का मतलब ये है कि एक रेक उसमें से अगर पार्टीशन होता है द पार्ट ऑफ द रेक विच इज डिटैच फ्रॉम द लोकोमोटिव, उसमें भी ऑटोमेटिकली ब्रेकिंग लग जाना चाहिए, क्योंकि अगर वो कहीं नेगेटिव ग्रेडियंट पे खड़ा है उसमें ऑटोमेटिकली ब्रेक नहीं लगेगा, तो ग्रेडियंट पे वो रोल बैक होकर रिवर्स जाएगा और इट मे लीड टू ए मेजर एक्सीडेंट, ट्रैक को कहीं इन्फ्लुएंस करके मेजर एक्सीडेंट कर देगा। उसको प्रिवेंट करने के लिए द ब्रेकिंग सिस्टम शुड बी फेल सेफ, इट मींस दैट इज ऑटोमेटिकली ब्रेकिंग व्हेन दैट ट्रेन पार्ट्स, तो जो पार्ट लोकोमोटिव से डिटैच हुआ है हमारा ब्रेकिंग सिस्टम में क्या है, द ब्रेक आर अप्लाइड बाय द डिस्ट्रक्शन ऑफ द बीपी प्रेशर, बीपी प्रेशर को डिस्ट्रॉय करने पर, जैसे ट्रेन डिपार्ट पार्टीशन होगा द पार्ट विच इज डिटैच फ्रॉम द लोकोमोटिव उसका बीपी विल बी एडजस्टेड टू द एटमॉस्फेयर एंड एज अ रिजल्ट ऑफ व्हिच ब्रेक्स विल बी ऑटोमेटिकली विल बी अप्लाइड। तो द ब्रेकिंग सिस्टम शुड बी फेल सेफ। दूसरा है द ब्रेकिंग सिस्टम शुड बी इनएग्जॉस्टिबल। इनएग्जॉस्टिबल का मतलब है कि कितनी बार भी आप ब्रेक लगाएं तो ब्रेक आपका ब्रेक कम नहीं होना चाहिए, ब्रेकिंग विद द सेम एफिशिएंसी ब्रेक शुड बी अप्लाइड। इसको अचीव करने के लिए हमने पहले हमारे पास सिंगल पाइप सिस्टम में ब्रेक इनएडजस्टेबिलिटी नहीं था, सिंगल पाइप सिस्टम में एक बार ब्रेक अप्लाई करने के बाद सब्सिक्वेंट ब्रेक के लिए अराउंड 50 टू 55 सेकंड्स का टाइम लैग चाहिए था हमें कि एआर को कंप्लीटली चार्ज करने के लिए, उसके बाद ही सिस्टम वॉज कंपेटेबल फॉर सेकेंड सब्सिक्वेंट ब्रेक इफेक्टिव ब्रेक एप्लीकेशन। तो ट्विन पाइप सिस्टम से आपका एआर कंटिन्यूसली चार्ज रहता है, then the brakes can be applied multiple number of times with the same braking brake force efficiency. दूसरा है less wasting of brake power during long run. long run में जो है आपका क्या होगा, जब बार बार आप brake apply करते हो तो आपका brake block जो है और जो mating surface है उसका अगर LHB में बात करें तो जो wheel dish है, ICF में बात करें तो wheel tread है, इनके बीच में जो है आपका wear and tear होगा, इससे आपका brake pad और जो ब्रेक डिश या व्हील ब्रेक ब्लॉक एंड व्हील ट्रेड के बीच का डिस्टेंस इंक्रीज होगा। इसको ऑटोमेटिकली एडजस्ट करने के लिए क्या डिवाइस है, जो आपका बार बार आप ब्रेक अप्लाई करने से वियर एंड टियर ऑन बोथ द मेटिंग सरफेस टेक्स प्लेस एंड डिस्टेंस बिटवीन दैम इंक्रीजेस, इन ऑर्डर टू ऑटोमेटिकली एडजस्ट दैट डिस्टेंस अ डिवाइस इज प्रोवाइडेड, व्हाट दैट डिवाइस इज नोन एज, बिल्कुल स्लैक एडजस्टर। पहला आईसीएफ कोचेज में हम एक्सटर्नल स्लैक एडजस्टर लगाते थे,
स्लैग रेसर क्या करता है, जो इट ऑटोमेटिकली एडजस्ट द स्लैग बिटवीन द व्हील एंड द ट्रेड इन केस ऑफ आईसीएफ कोचेज, जब बार बार ब्रेक अप्लाई करते हैं और व्हील रोल होता है तो उसका डायमीटर पे वियर होगा, सर्कमफ्रेंस पे वियर होगा, और व्हील जो ब्लॉक है, ब्रेक ब्लॉक है, वो भी जो मेटिंग सरफेस है वहां पे उसका वियर एंड टियर होगा, उससे उसका बीच का डिस्टेंस बढ़ेगा। उस डिस्टेंस को एडजस्ट करने के लिए एक स्लैग रेसर डिवाइस है जो ऑटोमेटिकली एडजस्ट द डिस्टेंस बिटवीन द ब्रेक ब्लॉक एंड द व्हील ट्रेड, हमेशा एक स्पेसिफाइड डिस्टेंस मेंटेन रखता है, जिससे कि आपका सभी कोचेज में इरिस्पेक्टिव ऑफ द वियर एंड टियर ऑफ द व्हील, इरिस्पेक्टिव ऑफ द वियर एंड टियर ऑफ द ब्रेक ब्लॉक, आपका ब्रेक ब्लॉक और व्हील के बीच में जो डिस्टेंस हमेशा यूनिफॉर्म रहता है, या एलएचबी के बात करें तो आपका ब्रेक पैड एंड ब्रेक डिश के बीच का डिस्टेंस हमेशा यूनिफॉर्म मेंटेन करता है, वो है इनबिल्ट स्लैग रेसर इन द ब्रेक सिलेंडर। जो पहले एक्सटर्नल स्लैग रेसिस्टर था दैट वाज डबल एक्टिंग, यानी वो जो वियर एंड टियर के कारण जो स्लैग इंक्रीज हुआ उसको भी एडजस्ट करता था, और उसके बाद जब हम नया ब्रेक ब्लॉक लगाते थे तो जो डिस्टेंस कम हो गया उसको भी, जब नया ब्रेक ब्लॉक लगाएंगे उसमें तो डिस्टेंस कम हो गया, अब उसको वापस से रीसेट भी वो करता था। हमारा जो आईसीएफ और एलएचबी में जो बोगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर है उनके अंदर सिंगल एक्टिंग है, वो जो स्लैग इंक्रीज हो रहा है उसको तो एडजस्ट करता है, पर जब हम ब्रेक पैड चेंज करते हैं तो उस समय वो जो डिस्टेंस रिड्यूस हुआ वो हमें मैन्युअली उसमें करना पड़ता है, ऑटोमेटिकली नहीं है। जबकि फ्रेट स्ट्रोक में जो अभी आपका बोगी माउंटेड ब्रेक सिस्टम जो आया है उसमें वो डबल एक्टिंग है, तो फ्रेट के अंदर जो ब्रेक सिलेंडर है उसमें जो स्लैग है दैट इज डबल एक्टिंग, वेयर इज इन केस ऑफ आईसीएफ एंड एलएचबी द स्लैग रेसर प्रोवाइडेड इज सिंगल एक्टिंग। उससे क्या होता है, लेस स्विंगिंग ऑफ ब्रेक पावर ड्यूरिंग लॉन्ग रन, तब आपका ब्रेक ब्लॉक और व्हील ट्रेड या ब्रेक पैड एंड ब्रेक डिश के बीच में डिस्टेंस हमेशा यूनिफॉर्म रहेगा, तो आपका कितनी बार भी ब्रेक अप्लाई करें आपका ब्रेक पावर फेड नहीं होगा। अगर इंक्रीज हो जाता है डिस्टेंस तो आपका क्या होगा, ब्रेक की एफिशिएंसी कम होगी, ब्रेक फेडिंग हो जाएगा, आपका ब्रेक पावर फेड होगा। तो इसका फ्लैग रजिस्टर के कारण हमारा लेस फेडिंग ऑफ ब्रेक पावर ड्यूरिंग लॉन्ग रन। उसके बाद इन दोनों का कॉम्बिनेशन दैट इज द सिस्टम शुड बी कंपेटेबल फॉर मल्टीपल ऑपरेशन विद द सेम एफिशिएंसी, ये आपका ट्विन पाइप ब्रेक सिस्टम और स्लैग रेसर के कारण मल्टीपल ऑपरेशंस के कारण लॉन्ग रन में कितनी बार भी आप ब्रेक अप्लाई करें आपका द सिस्टम इज इफेक्टिवली अप्लाइंग द ब्रेक्स विद द सेम ब्रेकिंग एफिशिएंसी। सॉरी, अब हम बात करते हैं प्रिंसिपल ऑफ व्हील स्लाइड प्रोडक्शन। सर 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 प्लीज, ये एलएचबी में भी सिंगल एक्टिंग ब्रेक सिलेंडर है सर? हाँ, एलएचबी में भी सिंगल एक्टिंग है, आईसीएफ में भी सिंगल एक्टिंग है, सिर्फ फ्रेट का जो बोगी माउंटेड ब्रेक सिस्टम है उसमें डबल एक्टिंग है। एलएचबी में भी जब हम ब्रेक पैड चेंज करेंगे तो स्लैग रेसर का वो जो ब्रेक कैलिपर है उसमें जो है उसका जो है ब्रेक सिलेंडर है उसको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। इज इट ओके? ओके स्लाइड प्रोटेक्शन का हमें एलएचबी में क्यों जरूरत पड़ा? इनसफिशिएंट एडिशन बिकॉज ऑफ हाई स्पीड एज 160 किलोमीटर पर आवर एंड द इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस ऑफ 1200 मीटर, ये अभी हम डिस्कस कर चुके हैं। द एडिशन कुड बी इनसफिशिएंट टू सस्टेन द ब्रेक रेट डिमांडेड ड्यूरिंग इमरजेंसी ब्रेकिंग especially when the surface of the rail is wet and slippery, jab surface of the rail wet and slippery hai us samay especially aapka emergency braking distance 1200 meter mein the LHB rake running at a speed of 160 km per hour with a rake of 25 coaches or 24 coaches, then there are chances that the braking force, the rate of braking force demanded may dominate the force of addition, and at that time if this WSP has not been provided, the wheel will enter into a slide. तो इसलिए व्हील को स्लाइड से बचाने के लिए WSP का जरूरत पड़ा। दूसरा, दो रीजन है इसका, दूसरा रिटार्डेशन इज क्रिटिकल। आपका ये तो हो गया स्पीड के कारण ब्रेक फोर्स डिमांडेड, दूसरा एक रिटार्डेशन का, हमने ये है V is equal to U plus AT, दूसरा V square is equal to U square plus 2AS, एंड तीसरा फॉर्मूला क्या था, स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम का, S is equal to UT plus half AT square,
यही था। यस सर। ये स्पीड एंड डिस्टेंस के बेसिकली स्पीड डिस्टेंस टाइम एंड एक्सेलरेशन उसके तीन फॉर्मूला थे, v इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर एंड वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस। इसमें से v स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस, इसमें u इज द इनिशियल वेलोसिटी, v इज द फाइनल वेलोसिटी, a इज द एक्सेलरेशन एंड s इज द डिस्टेंस। अब इमरजेंसी ब्रेकिंग जब हम लगाते हैं तो हमारा ब्रेकिंग डिस्टेंस कितना है? इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस 1200 मीटर, 1200 मीटर के अंदर अंदर व्हीकल को रुकना है। इनिशियल वेलोसिटी कितना है? एलएचबी फुल स्पीड पे रन कर रहा 160 किलोमीटर पर आवर। फाइनल वेलोसिटी कितना होगा पार्टिसिपेंट्स? जीरो जीरो। अब आप देखिए इसमें ये इक्वेशन जो है v स्क्वायर इक्वल टू u स्क्वायर प्लस 2as, इसमें v 0 u 160 एक्सेलरेशन डिस्टेंस 1200 मीटर। अब वेरिएबल जो बच गया है एक, वो क्या है? सिर्फ एक्सेलरेशन। तो इस स्पीड पे जब हम ब्रेक लगाते हैं द रेट ऑफ रिटार्डेशन या डी एक्सेलरेशन दैट विल बी वेरी हाई। तो जिस समय रेट ऑफ रिटार्डेशन वेरी हाई होता है उस समय भी WSP काम करता है। WSP दो प्रिंसिपल्स पे काम करता है एक्चुअली। उसका जो सेंसिंग है एक तो है टैकोमीटर यानी कि स्पीड सेंस कर रहा है, दूसरा एक्सेलेरोमीटर यानी एक्सेलरेशन को सेंस करता है। अगर डी एक्सेलरेशन भी बहुत हाईर रेट पे है तब भी WSP सिस्टम काम करेगा। तो रेट ऑफ रिटार्डेशन जब वेरी हाई होगा उस समय भी आपका WSP काम करता है। तो दो कारण से हमें WSP का जरूरत पड़ा। थस फॉर every rig running at a speed of 160 km per hour and above WSP is recommended as must requirement। jo american association rail association wala jo hai unhone isko recommend kar rakha hai ki WSP is a must for every rig which is running at a speed of 160 km per hour or above। un sab ke liye WSP, isliye aap LHB mein whether it is an ICF AC coach or it is a non AC coach, non AC sleeper class coach or general coach ya ब्रेक पॉइंट, सब में WSP लगा हुआ। अच्छा अभी हमने डिस्कस किया स्पीड ICF और LHB में किसका ज्यादा है? LHB का स्पीड ज्यादा ICF से, ठीक है ना। और ब्रेकिंग डिस्टेंस दोनों में, इमरजेंसी ब्रेकिंग डिस्टेंस दोनों में सेम है। उसके अभी बताओ ICF का मैक्सिमम बीसी प्रेशर कितना है? 0.8 3.8। LHB का मैक्सिमम बीसी प्रेशर कितना है? 3.0 3.3 3.0। ब्रेकिंग फोर्स किसमें ज्यादा चाहिए? LHB में चाहिए। LHB में ब्रेकिंग फोर्स ज्यादा चाहिए, उसके बाद ही हमने बीसी मैक्सिमम बीसी प्रेशर कम रखा हुआ है, ऐसा क्यों? पार्टिसिपेंट्स because the diameter of the brake cylinder also बिल्कुल वेरी गुड विजय जी, आपने जो है बहुत अच्छा बताया। पहला क्वेश्चन जो है कि हमारा क्या था, ब्रेकिंग फोर्स क्या होता है? फोर्स इज इक्वल टू प्रेशर इनटू एरिया। पहला रीजन, फोर्स इज इक्वल टू प्रेशर इनटू एरिया। आपको फोर्स को एनहांस करने के लिए एदर यू इंक्रीज द एरिया कीपिंग द प्रेशर सेम या रिड्यूसिंग द प्रेशर, और यू इंक्रीज द प्रेशर एंड रिड्यूस द एरिया। आपका LHB ICF में जो ब्रेक सिलेंडर है दैट इज ऑफ 8 इंची डाया, और LHB में जो ब्रेक सिलेंडर है दैट इज 10 इंची डाया। तो आपने एरिया, उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया बढ़ा दिया, तो आपका कम मैक्सिमम बीसी प्रेशर पे भी वो इफेक्ट ज्यादा ब्रेक फोर्स दे रहा है। इज इट ओके? एक रीजन तो ये हो गया। उसके अलावा जो ICF में जो नंबर ऑफ ब्रेक, हाँ बोलिए। हाँ मनोज जी, नंबर ऑफ ब्रेक सिलेंडर मोर, थोड़ा जोर से बोलिए मनोज जी, आवाज नहीं आ रहा है। मनोज जी, नंबर ऑफ ब्रेक सिलेंडर ज्यादा है सर LHB में। बिल्कुल। सेकंड रीजन इज ICF में पर एक्सल कितना ब्रेक सिलेंडर है? पर एक्सल
पर एक्सल वन सर वन सर पर एक्सल एक ब्रेक सिलेंडर है, एलएचबी में पर एक्सल दो ब्रेक सिलेंडर है, एक एक्सल पे दो ब्रेक डिश लगा हुआ, दोनों के लिए इंडिविजुअल ब्रेक सिलेंडर है। तो नंबर ऑफ ब्रेक सिलेंडर्स पर एक्सल, ये तो गया एरिया 10 इंची, दूसरा नंबर ऑफ ब्रेक सिलेंडर्स पर एक्सल, नंबर ऑफ बीसी ब्रेक सिलेंडर्स पर एक्सल, इसमें आईसीएफ में 2 है, एलएचबी में 2 है, आईसीएफ में 1 है। तीसरा जो है इंपॉर्टेंट रीजन है द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द, क्योंकि ब्रेकिंग फोर्स किस पे डिपेंड करता है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द मेटिंग मटेरियल। तो आपका आईसीएफ के अंदर जो है कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द व्हील ट्रेड एंड द ब्रेक ब्लॉक दैट इज 0.26, वेयर एज द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इन एलएचबी बिटवीन द ब्रेक पैड एंड द ब्रेक डिश दैट इज 0.35। तो इसमें जो मटेरियल यूज किया गया उसका कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इज हायर, तो आपका ब्रेक फोर्स इंक्रीज हो गया। तो तीन रीजन, पहला एरिया ऑफ द ब्रेक सिलेंडर इन केस ऑफ एलएचबी इज 10 इंची, डाया ऑफ द ब्रेक सिलेंडर इन केस ऑफ एलएचबी इज 10 इंची एज कंपेयर टू डाया ऑफ आईसीएफ ऑफ 8 इंची, दूसरा नंबर ऑफ ब्रेक सिलेंडर्स पर एक्सल इन एलएचबी इज 2 वेयर एज इन आईसीएफ इट इज 1, तीसरा इज द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द मेटिंग सरफेस दैट इज द ब्रेक ब्लॉक एंड द व्हील ट्रेड इन आईसीएफ इज 0.26 वेयर एज द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द ब्रेक पैड एंड द ब्रेक डिश दैट इज 0.35। तो ये तीन कारण से आपका, जबकि ब्रेक फोर्स ज्यादा डिमांडेड है पर आपका बीसी प्रेशर कम रखा हुआ है, इज इट ओके? कम बीसी प्रेशर पे भी हम ज्यादा ब्रेक फोर्स अचीव कर रहे हैं, इज इट ओके? ओके सर। आप डब्ल्यूएसपी सिस्टम कैसे काम करता है उसका वर्किंग प्रिंसिपल या इंट्रोडक्शन ऑफ डब्ल्यूएसपी सिस्टम, इट सिंपली एक्ट एज ए बीसी प्रेशर रेगुलेशन डिवाइस। आपका कल हमने पढ़ा था डीवी जो है, डीवी में इनपुट कहां से आता है, बीपी का, यही आता है ना, मेन बीपी से एक ब्रांच पाइप लेके डीवी को इनपुट देते हैं। आउटपुट कहां कहां जाता है डीवी से, एक तो एआर को जाता है, सीआर को सबसे पहले, बीसी को जाता है, फिर एआर को जाता है, और तीसरा आउटपुट जो जाता है किसको जाता है, बीसी को जाता है, यही है पार्टिसिपेंट्स? यस सर करेक्ट। डीवी से इनपुट डीवी का बीपी है, आउटपुट सीआर एआर एंड बीसी है। अब आपका आईसीएफ का रेक मान लीजिए, आईसीएफ में और एलएचबी दोनों के डीवी में आउटपुट, तो यहां से जैसे ही आप बीपी का प्रेशर ड्रॉप करोगे योर एआर इज कनेक्टेड टू बीसी एंड बीसी में प्रेशर आना शुरू होता है। यही आईसीएफ का डीवी भी वही काम करता है, एलएचबी का डीवी भी वही काम करता है। अब यहां से जो प्रेशर आ रहा है, आईसीएफ में क्या होता था, वो प्रेशर सीधा ब्रेक सिलेंडर में जाता था, अब वो प्रेशर ब्रेक सिलेंडर में जाके एलएचबी में पहले एक डंप वाल्व में जा रहा है। एलएचबी में हर ब्रेक्स एक एक्सल पे जो दो ब्रेक सिलेंडर, दोनों ब्रेक सिलेंडर के लिए एक डंप वाल्व है, तो वो डंप वाल्व से फिर ब्रेक सिलेंडर में जा रहा है, इज इट ओके? अब ये डंप वाल्व डिसाइड करता है कि इस ब्रेक सिलेंडर को जितना टीवी से प्रेशर आ रहा था उतना ही देना है या उससे कम देना है, या जितना इसमें चला गया उसको एडजस्ट करना है। दिस इज डिसाइडेड बाय दिस डंप वाल्व। जैसे ही हम बीपी का प्रेशर ड्रॉप करते हैं, एआर इज कनेक्टेड टू बीसी एंड एआर से बीसी में प्रेशर जो आपका थ्री प्रेशर वाल्व जो है रेगुलेट करता है उसके अकॉर्डिंग बीसी में प्रेशर आएगा। अब जो ये बीसी में प्रेशर आ रहा है, आईसीएफ में तो वो सीधा ब्रेक सिलेंडर में चला जाता था, एलएचबी में वो ब्रेक सिलेंडर में नहीं जा रहा है, वो डंप वाल्व के थ्रू ब्रेक सिलेंडर में जा रहा है। अब डंप वाल्व जो है उसको रेगुलेट करता है कि जितना डीवी से प्रेशर आ रहा है उतना बीसी में जाने दे या उससे कम जाने दे, या जितना अभी जो चला गया है बीसी के अंदर उसको भी एटमोस्फेयर में एडजस्ट करे। डंप वाल्व तीन ही काम कर सकता है, एदर टू रिस्टोर द बीसी प्रेशर, रिस्टोर बीसी प्रेशर, दूसरा मेंटेन बीसी प्रेशर, एंड रिड्यूस बीसी प्रेशर। इट इज क्लियर? डंप वाल्व जो तीन ही काम करेगा, पहला सपोज जो डीवी से प्रेशर आया बीसी के अंदर डंप वाल्व के थ्रू गया, जितना गया उतने में वो देखता है कि सेफ व्हील आपका सेफ जोन में है,
तो मेंटेन बीसी प्रेशर करेगा। थोड़ी देर बाद में वो देखता है कि आपका इस पे ये व्हील इज ऑन द वर्ज ऑफ स्लाइडिंग, तो वो क्या करेगा उसके बीसी प्रेशर रिड्यूस करेगा। तो बीसी का प्रेशर डंपवाल के थ्रू डंपवाल के एग्जास्ट से एग्जास्ट होगा और बीसी का प्रेशर रिड्यूस होगा। फिर थोड़ी देर बाद देखता है कि इस पर्टिकुलर व्हील का जो रोटेशन है बाकी के व्हील से जो है अब ज्यादा हो गया है, तो उसको ब्रेक फोर्स को इंक्रीज करने के लिए उसका बीसी प्रेशर को रिस्टोर करेगा। पर कभी भी वो जो रिस्टोर करेगा तो जो डीवी से प्रेशर आ रहा है उससे ज्यादा नहीं कर सकता, वो मैक्सिमम जितना डीवी से प्रेशर आ रहा उतना रिस्टोर कर सकता है या उससे कम डीवी बीसी को दे सकता है। इज इट ओके? और ये डंपवाल कैसे काम करता है? डंपवाल रिसीव द मैसेज फ्रॉम डब्ल्यूएफसी सॉफ्टवेयर। डब्ल्यूएफसी सॉफ्टवेयर को इनपुट कहां से मिल रहा है? द स्पीड सेंसर माउंटेड ऑन द एक्सल। एक्सेल से स्पीड सेंसर जो है, हर एक्सेल पे एक स्पीड सेंसर लगा हुआ है, वो स्पीड सेंसर उस एक्सेल पे जो का रोटेशन है उसको जो है वो डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर को देता है। डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर एक डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर एक कोच के लिए, यानी चार एक्सेल के लिए, चारों एक्सेल के स्पीड सेंसर जो है वो अपना इनपुट देते हैं डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर को। डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर जो चारों एक्सेल से स्पीड का इनपुट आया उनको जो है इंटरप्रेट करता है, उसके बेसिस पे वो डिसाइड करता है कि कौन सा एक्सेल सेफ जोन में है, कौन सा एक्सेल जो है का स्पीड ज्यादा है, कौन सा एक्सेल का स्पीड कम है। जो एक्सेल सेफ जोन में है उसके तो बीसी प्रेशर को वो मेंटेन करेगा, जो एक्सेल का रोटेशन ज्यादा है यानी वो स्लिप कर रहा है उसके बीसी प्रेशर को वो रिस्टोर करेगा यानी इनहेंस करेगा। और जिस एक्सेल का रोटेशन कम है यानी वो एक्सेल अब स्लाइड करने वाला है या स्किड जोन में है उसके बीसी प्रेशर को रिड्यूस करेगा। इज इट ओके? Yes, sir. Yes, sir. Clear. Simply works as a BC pressure regulation device. It enters into action only when a loss of addition of axial is detected by the system. Or WSP, दूसरा एक चीज ध्यान रखिए, WSP system during the brake application ही activate होता है। During normal running of the train, आपका जब train run कर रहा है और आपका brake binding या उसके कारण अगर wheel का rotation कम हो रहा है तो WSP काम नहीं करेगा। WSP काम करेगा जब DV से BC को प्रेशर आ रहा है उसी समय WSP काम करता है, यानी ड्यूरिंग द ब्रेक एप्लीकेशन। इज इट ओके? ओके सर। ओके सर। जब आपका जैसे आप BP को ड्रॉप करते हो DV से BC में प्रेशर आता है, WSP सिस्टम एक्टिवेट होता है और वो BC के प्रेशर को रेगुलेट करता है। पर ब्रेक रिलीज होने के बाद आपने बीपी 5 मेंटेन कर लिया, उसका एक पर्टिकुलर कोच में जो है ब्रेक बाइंडिंग के कारण उसका व्हील जो है का रोटेशन कम है और वो व्हील स्लाइड कर रहा है या स्लाइड कर रहा है या स्किड कर रहा है, तो उसमें आपका डब्ल्यूएसपी सिस्टम काम नहीं करेगा। अगर ब्रेक बाइंडिंग इल इफेक्ट ऑफ द आफ्टर द रिलीजिंग ऑफ द ब्रेक, जो ब्रेक रिंगिंग अरेंजमेंट में कोई डिफेक्ट है उसके कारण है, तो डब्ल्यूएसपी सिस्टम उसमें काम नहीं करेगा। मूवमेंट बाई मूवमेंट डब्ल्यूएसपी सिस्टम में क्या है, मूवमेंट बाई मूवमेंट बीसी प्रेशर इज सो रेगुलेटेड दैट स्किडिंग व्हील इज अलाउड। डब्ल्यूएसपी सिस्टम बेसिकली क्या है, व्हील स्लाइड प्रोटेक्शन। तो व्हील को स्लाइड से बचाने के लिए, क्योंकि स्लाइड होगा तो व्हील का क्या होगा, एक पर्टिकुलर लोकेशन पे वियर एंड टियर होगा जिससे वो फ्लैट टायर हो जाएगा, तो उससे बचाने के लिए डब्ल्यूएसपी सिस्टम क्या करता है, मूवमेंट बाई मूवमेंट बीसी प्रेशर इज सो रेगुलेटेड दैट स्किडिंग व्हील इज अलाउड। व्हील को स्किड होने की परमिशन देता है, व्हील को स्लाइड होने से भी बचाता है। जैसे ही आपका ब्रेकिंग फोर्स डोमिनेट द फोर्स ऑफ इज ऑन द वर्ज ऑफ डोमिनेटिंग द फोर्स ऑफ एडिशन, आपका WSP सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है WSP सॉफ्टवेयर जो है वो डंपवाल को मैसेज देगा रिड्यूस द बीसी प्रेशर। कितना बीसी प्रेशर रिड्यूस करेगा, जैसे ही थोड़ा सा बीसी प्रेशर रिड्यूस करेगा ये व्हील रोटेट करना शुरू करेगा यानी वो स्किड करना शुरू करेगा, स्किड की परमिशन देगा ये, बट it will protect the wheel from sliding. Movement by movement BC pressure is so regulated that skidding wheel is allowed to find most favorable skidding zone for addition skidding characteristics. Addition skidding characteristics ke liye ek minute. Just wait on. To find the most favorable skidding zone for skidding characteristics, तो आपका जैसे ही आपने brake force apply किया, when the wheel is on the verge of sliding, तो आपका WSP software
जो है डंपाल को मैसेज देगा रिड्यूस बीसी प्रेशर। जैसे ही बीसी प्रेशर रिड्यूस करेगा व्हील हल्का सा रोटेट करना शुरू करेगा, जैसे ही वो रोटेट करना शुरू करेगा अगेन इट विल गिव द मैसेज टू द डंपाल टू रिस्टोर बीसी प्रेशर, और बीसी प्रेशर को रिस्टोर करके उसका जो है ब्रेक अप्लाई कर देगा जिससे व्हीकल वहीं रुक जाए। टू मेक द ऑप्टिमम यूज ऑफ अवेलेबल एडिशन टू प्रिवेंट द व्हील फ्रॉम स्लाइडिंग एंड ऑप्टिमाइज द ब्रेकिंग डिस्टेंस। तो आपका डब्ल्यूएसडी सिस्टम जो है जैसे ही व्हेन द व्हील इज ऑन द वर्ज ऑफ स्लाइडिंग इट विल गिव द मैसेज टू द डंपाल टू रिड्यूस द बीसी प्रेशर। एज सून एज द बीसी प्रेशर इज रिड्यूस्ड द व्हील विल स्टार्ट टू रोटेट। As soon as the wheel starts to rotate, again WSP software will give the message to the dump wall, restore BC pressure. जैसे ही BC pressure restore करेगा, वापस से brake apply होगा और immediately vehicle वहीं रुक जाएगा। तो आपका braking distance भी optimize हो जाएगा। क्योंकि अगर ये पहला जो जिस समय जो है wheel slide करने वाला था, उस समय अगर braking force को reduce नहीं करता, तो wheel slide कर जाता, उसका slide करने के बाद आपका braking force काम नहीं करता, vehicle रुकता because of the friction between the wheel and the track, तो आपका braking distance increase हो जाता। अब आप इसने क्या किया? व्हील को जो है वापस से रोटेट करने का परमिशन दिया बीसी के प्रेशर को रिड्यूस करके, और जैसे ही व्हील ने वापस रोटेट करना शुरू किया अब बीसी प्रेशर को फिर इनहेंस किया रिस्टोर किया जिससे स्मॉल ब्रेक फोर्स पे ही जो है व्हीकल इमीडिएटली रुक गया, तो आपका ब्रेकिंग डिस्टेंस ऑप्टिमाइज हो गया। इज इट ओके? ओके सर। अब व्हील स्लाइड प्रोडक्शन प्रिंसिपल में क्या है? सिस्टम यूजेस टोटल 4 डंप वॉल्स 1 फॉर ईच एक्सल। अब आपका ये देखिए ये जो है एक एक्सल पे जो दो ब्रेक सिलेंडर लगे हुए हैं उन दोनों के लिए एक डंप वाल है, तो आपके चार डंप वाल है। ये आपके हर एक्सल पे स्पीड सेंसर लगा हुआ है, स्पीड सेंसर दीज स्पीड सेंसर दे आर गिविंग इनपुट टू द डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर, डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर को इनपुट देता है। तो ये चारों स्पीड सेंसर की इनपुट्स पे जो है डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर जो है अपना इंटरप्रेट करता है, उसके बेसिस पे डिसाइड करता है कि कौन सा व्हील जो है सेफ जोन में चल रहा है, कौन सा व्हील जो है स्लाइड जोन में जा रहा है, कौन सा व्हील जो है स्लिप जोन में जा रहा है। अकॉर्डिंगली इट विल गिव द मैसेज टू द डंप वाल एदर टू रिड्यूस द बीसी प्रेशर और टू रिस्टोर द बीसी प्रेशर और टू मेंटेन द बीसी प्रेशर। रिड्यूस, रिस्टोर और मेंटेन बीसी प्रेशर, ये तीन डंप वाल ये तीन ही काम करता है, और वो कैसे काम करता है वो हम आगे डिस्कस करेंगे। मेंटेन बीसी प्रेशर। अब उसके बाद ये जो है इनका स्पीड सेंसर ने इनपुट दिया, इसके बेसिस पे वो डंप वाल हर डंप वाल को इंडिविजुअल मैसेज देता है कि आप इन तीनों में से एक काम करेंगे, Either to reduce BC pressure, restore BC pressure or maintain BC pressure. ये कैसे काम करता है ये आगे हम डिस्कस करेंगे। तो WSP सॉफ्टवेयर में इंटरवेंशन जो है, जो स्पीड सेंसर इनपुट दे रहा है, दो तरह का इनपुट देता है, एक तो स्पीड कंपैरिजन देता है, एक दूसरा एक्सेलरेशन कंपैरिजन देता है। स्पीड कंपैरिजन तो नॉर्मल जो इसका रोटेशन से v is equal to r omega वाले से इसका स्पीड निकल जाता है, और जो एक्सेलरेशन है रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी दैट इज एक्सेलरेशन। तो जो स्पीड जिस रेट से चेंज हो रहा है उसके बेसिस पे डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर एक्सेलरेशन भी कंपेयर करता है, और इन दोनों बेसिस पे काम करता है कि स्पीड के बेसिस पे कि कौन सा व्हील जो है स्लाइड जोन में जा रहा है या स्पीड जोन में जा रहा है वो, या एक्सेलरेशन किसी का रेट ऑफ एक्सेलरेशन जो है बहुत हाई हो गया या बहुत लो हो गया। एक्सेलरेशन डी एक्सेलरेशन बहुत हाई हो गया तो भी जो है डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर काम करेगा। ये आपका काम आता है एक्सेलरेशन एक्सेलेरोमीटर वाला काम आएगा कि चलो आप इसका वर्किंग देखेंगे आगे, उस समय हम डिस्कस करेंगे। पहले डब्ल्यूएसपी सिस्टम जो है आपका जो बायो टॉयलेट्स होते थे, सॉरी CDTS कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम, इसमें जो है उसके डिस्चार्ज वाल्व को ऑपरेट करने के लिए भी डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर ही काम करता था, क्योंकि स्पीड सेंसर जो है उसमें क्या था, कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम में डिस्चार्ज वाल्व कब ओपन होता था, व्हेन द स्पीड ऑफ द ट्रेन वाज मोर देन कितना, CDTS में कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम, सबसे पहले हमारा जो वेस्ट होता था स्पॉइल जो सेट वो होता था वो सीधा जो है ट्रैक पे गिरता था, उसके बाद उसको आपका स्टेशन प्रीमाइसेज या सिटी विसिनिटी में जो है ट्रैक खराब नहीं हो स्पॉइल ना हो उसके लिए हम CDTS लेके आए, कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम, जिससे कि स्टेशन प्रीमाइसेज में जो है उसका टॉयलेट से डिस्चार्ज नहीं हुआ, एक इंटरमीडिएट टैंक में स्टोर हो जाता था। वो कितना स्पीड था? 40 40 km/h सर।
no, it was 30 km/h. 30, sorry. When the speed was less than 30 km/h, discharge valve used to be closed, and the whatever the discharge from the toilet, that was stored in an intermediate tank, and the discharge from the intermediate tank would take place only when the speed was more than 30 km/h. उस समय उसका डिस्चार्ज वाल्व खुलता था, तो उसको डिस्चार्ज वाल्व को जो मैसेज देता था, दैट वाज कंट्रोल्ड बाय दिस डब्ल्यूएसपी सिस्टम। स्पीड सेंसर इनपुट दे रहे थे डब्ल्यूएसपी को, और डब्ल्यूएसपी जो है आउटपुट दे रहा था डिस्चार्ज वाल्व को। पर अब सीडीटीएस दे हैव बीन रिप्लेस बाय बायो टॉयलेट्स, इसलिए अब डब्ल्यूएसपी का ये फंक्शन खत्म हो गया है। अब कंट्रोल ऑफ बीसी प्रेशर बेस्ड ऑन इंडिविजुअल एक्सेल स्पीड और एक्सेल एक्सेलरेशन retardation, the system with the use of dump valve can maintain BC pressure, reduce BC pressure or restore BC pressure. Is it clear? ये हम discuss कर चुके हैं. Participants? Sir. Based on individual axle speed or axle acceleration, retardation, the system with the use of dump valve can maintain BC pressure, reduce BC pressure or restore BC pressure. अब ये dump valve basically काम कैसे करता है ये मैं आपको बता देता हूं। Dump valve में this is your dump valve. It is a two-way solenoid valve. एक solenoid valve आपका ये है, दूसरा solenoid valve आपका ये है. Initially, dump valve क्या करता है? Dump valve में solenoid valve जो है, इसको जो है 12 volt का supply आता है. WSP सिस्टम ये जो है या तो इसको 12 वोल्ट सप्लाई देगा या इसको 12 वोल्ट सप्लाई देगा या दोनों को 0 वोल्ट सप्लाई। इनिशियल कंडीशन में जब 0 वोल्ट सप्लाई है उस समय ये आपका वाल ओपन है, ये वाल आपका क्लोज है। एक मिनट वापस बनाता हूं इसको जस्ट। This is known as break valve. दो solenoid वाले हैं उसमें से एक का नाम है break valve, this is exhaust valve. Exhaust valve. इसमें जो ब्रेक वाल जो है और एग्जॉस्ट वाल जो है नॉर्मली जो है आपका व्हेन द ब्रेक वाल को जो डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर जब 0 वोल्ट सप्लाई दे रहा है और एग्जॉस्ट वाल को 0 वोल्ट सप्लाई दे रहा है तो आपका ब्रेक वाल ओपन है, एग्जॉस्ट वाल क्लोज्ड है। यानी ये लाइन डीवी से आ रही है आपकी डीवी से और ये लाइन आगे जा रही है बीसी को। अब when brake valve is having 0 volt supply, exhaust valve is having 0 volt supply, brake valve is in open condition, exhaust valve is in the closed condition, so dv se jitna pressure aa raha utna bc ko ja raha, this is called as restore bc pressure. ye wala this is restore bc pressure. theek hai, ab jaise bc pressure restore karna shuru kiya, wfc systems ek particular stage pe sense karta hai ki jo jitna bc mein pressure aa gaya ab that is sufficient.
इतने में व्हील जो है सेफ जोन में है, तो अब वो क्या करेगा, ब्रेक वाल को 24 वोल्ट का सप्लाई देगा. इट विल गिव 24 वोल्ट सप्लाई टू ब्रेक वाल एंड 0 वोल्ट सप्लाई टू एग्जॉस्ट वाल. तो जैसे ही ब्रेक वाल को 24 वोल्ट का सप्लाई देगा, ब्रेक वाल जो है यहां पे आके ब्लॉक कर दिया इस पैसेज को. अब क्या हो गया, आपका डीवी से जो प्रेशर आ रहा है वो तो बंद हो गया, बीसी के अंदर जो प्रेशर है वो बीसी में मेंटेन रहेगा. तो दिस इज कॉल्ड एज मेंटेन बीसी प्रेशर. इज इट ओके पार्टिसिपेंट, समझ में आ रहा है? यस सर. सर तीसरा कंडीशन है आपका, जब मेंटेन बीसी प्रेशर किया हुआ है, थोड़ी देर बाद में ब्रेक फोर्स के कारण जो है डब्ल्यू एसपी सिस्टम ने जो ब्रेक फोर्स लगा हुआ था, धीरे धीरे स्पीड कम हो रहा है उसका. स्पीड कम होते होते एक स्टेज आएगी, डब्ल्यू एसपी सिस्टम ने ये इंटरप्रेट किया कि इसका जो है अब स्पीड जो है बहुत कम हो गया है, यानी इट इज ऑन द वर्ज ऑफ एंटरिंग इनटू ए स्लाइड जोन. स्लाइड जोन में जाने के वर्ज पे है, तो वो क्या करेगा, रिड्यूस बीसी प्रेशर. रिड्यूस बीसी प्रेशर करने के लिए क्या करेगा, ब्रेक वाल को 24 वोल्ट का सप्लाई देके रखेगा, जिससे कि जो डीवी से सप्लाई आ रहा है वो तो बंद रहेगा. अब वो इस एग्जॉस्ट पोर्ट को भी 24 वोल्ट का सप्लाई देगा. जैसे ही एग्जॉस्ट पोर्ट को 24 वोल्ट का सप्लाई देगा, एग्जॉस्ट पोर्ट ओपन हो जाएगा. ये इसको 24 वोल्ट का सप्लाई है, ये बंद है, ब्रेक वाल बंद है. एग्जॉस्ट पोर्ट को 24 वोल्ट का सप्लाई दिया, एग्जॉस्ट पोर्ट ओपन हुआ एंड बीसी का प्रेशर दैट विल बी वेंटेड टू एटमॉस्फेयर थ्रू द एग्जॉस्ट पोर्ट ऑफ द डंप वाल, और आपका बीसी का प्रेशर रिड्यूस हो जाएगा. इज इट ओके? ये किस तरह से काम कर रहा है डंप वाल? यस सर. तो डंप वाल में बेसिकली पहला ऑप्शन क्या होगा, दोनों तरफ 0 वोल्ट सप्लाई. जब दोनों तरफ 0 वोल्ट सप्लाई, ये आपका ब्रेक वाल है, ये आपका एग्जॉस्ट वाल है. अगर दोनों में 0 वोल्ट सप्लाई है, दिस इज रिस्टोर बीसी प्रेशर. ठीक है ना, जो बीसी डीवी से आ रहा है वो बीसी में जा रहा है, रिस्टोर बीसी प्रेशर. When break wall is 24 volt supply, exhaust wall is 0 volt supply. ये क्या हो गया? Break wall को 24 volt supply दे दिया, exhaust wall 0 volt supply, 0 volt 24 volt supply देते, exhaust break wall closed हो गया, 0 volt supply है, ये closed है. तो आपका क्या होगा? BC का pressure will be maintained in BC. This is called as maintained BC pressure. ये ध्यान रखिए कि ब्रेक वाल 0 वोल्ट सप्लाई पे ओपन है, एग्जॉस्ट वाल 0 वोल्ट सप्लाई पे क्लोज्ड है. जब ब्रेक वाल 0 वोल्ट सप्लाई पे ओपन, एग्जॉस्ट वाल 0 वोल्ट सप्लाई पे क्लोज्ड, डीवी से जो प्रेशर आ रहा है वो बीसी को जा रहा है. फिर दूसरी बार क्या किया, ब्रेक वाल को 24 वोल्ट सप्लाई दिया, ब्रेक वाल क्लोज्ड हो गया, एग्जॉस्ट वाल को 0 वोल्ट सप्लाई है, एग्जॉस्ट वाल क्लोज्ड, मेंटेन बीसी प्रेशर. तीसरे केस में ब्रेक वाल को 24 वोल्ट सप्लाई है, मेंटेन, ब्रेक वाल क्लोज्ड, एग्जॉस्ट वाल को 24 वोल्ट सप्लाई दिया, एग्जॉस्ट वाल ओपन हो गया. ओपन होते ही बीसी प्रेशर विल बी वेंटेड टू एटमॉस्फेयर, दैट इज रिड्यूस बीसी प्रेशर. इज इट ओके? यस सर. तो डंप वाल का फंक्शनिंग, इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? क्लियर सर, क्लियर. अब न्यूमेटिक कंट्रोल ऑफ डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर, ये आपको किसी भी आरडीएसओ का अपना टेक्निकल पंपलेट या स्पेसिफिक एसटीआर इसमें कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि आरडीएसओ में इसके बारे में कहीं नहीं कुछ नहीं बता रखा. ये हम लोगों ने नॉर ब्रेमसे के ओईएम से लिया है आपको समझाने के लिए. डब्ल्यूएसपी सिस्टम काम कैसे करता है, WSP सिस्टम काम कैसे करता है. सबसे पहले WSP सिस्टम क्या करता है, एक रेफरेंस स्पीड उसको चाहिए. तो रेफरेंस स्पीड दो तरीके से लिया जा सकता है, जहां पे कि GPS सिस्टम अवेलेबल है. जब GPS सिस्टम अवेलेबल है तो WSP सिस्टम जो है, जब GPS सिस्टम अवेलेबल है तो एक्चुअल ट्रेन स्पीड को जो है WSP सिस्टम जो है रेफरेंस स्पीड लेता है. पर इंडियन रेलवे में रेलवे ट्रैक के पहले 100% जीपीएस सिस्टम नहीं है, इसलिए इंडियन रेलवे में जो डब्ल्यूएसपी सिस्टम है, इट इज नॉट वर्किंग ऑन दिस प्रिंसिपल. तो दूसरा प्रिंसिपल क्या है, इन द एब्सेंस ऑफ द जीपीएस सिस्टम अलोंग द एंटायर ट्रैक, द डिवाइस टेक्स द फास्टेस्ट एक्सेल स्पीड एज द रेफरेंस स्पीड. तो एक डब्ल्यूएसपी सिस्टम एक कोच के लिए, एक कोच में चार एक्सेल के लिए,
इन चार एक्सल में से जिस एक्सल की स्पीड फास्टेस्ट है उसको वो जो है रेफरेंस स्पीड ले लेता है वीआर। इज इट क्लियर वीआर? चार एक्सल में से जो फास्टेस्ट एक्सल है उसको उसने वीआर ले लिया, उसके बेसिस पे वो दो स्पीड कैलकुलेट करता है वी वन एंड वी टू। वीआर लिया उसने, वीआर के बेसिस पे वो दो स्पीड कैलकुलेट करता है वी वन दैट इज अपर थ्रेशोल्ड वेलोसिटी एंड वी टू। तो सबसे पहले तो डब्ल्यूएसपी सिस्टम क्या करता है, रेफरेंस स्पीड लेता है। रेफरेंस स्पीड क्या होगी, चारों एक्सल में से जो फास्टेस्ट एक्सल स्पीड है उसको वो रेफरेंस स्पीड ले लेता है। इज इट ओके पार्टिसिपेंट्स? ओके सर, चलो। और उस वीआर के बेसिस पे वो वी वन एंड वी टू कैलकुलेट करता है। अच्छा आप इस ग्राफ में देखिए, मैं वीआर को स्ट्रेट लाइन न करके इंक्लाइन लाइन कर रहा हूं जो कि धीरे धीरे रिड्यूस हो रही है, ऐसा क्यों? आपका डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर जो है कब काम करता है, ड्यूरिंग द ब्रेक एप्लीकेशन। जब ब्रेक अप्लाई होगा एवरी इंस्टेंस द वीआर विल गो ऑन रिड्यूसिंग, होगा ना? ओके सर, यस सर। तो इसलिए जो है वीआर इंक्लाइंड और उसी के अकॉर्डिंगली वी वन एंड वी टू विल गो ऑन रिड्यूसिंग, तो आपका ये इंक्लाइंड रहेगा। बेस्ड ऑन दिस reference speed the WSV system computes two threshold velocity with respect to the estimated real speed, upper threshold velocity V1। इसने क्या किया, सबसे पहले VR लिया, VR के basis पे इसने दो speed calculate किया V1 that is known as upper threshold velocity and V2 the lower threshold velocity। अब जो इसने V1 और V2 calculate किया, ये मानता है कि जिस भी एक्सल की स्पीड V1 से ज्यादा है उसको मानता है वो स्लिप जोन में है, यानी एक्सल का रोटेशन ज्यादा है लीनियर वेलोसिटी कम है, और जिस भी एक्सल की वेलोसिटी V2 से कम है उसको मानता है वो स्लाइड जोन में है, यानी इसकी रोटेशन कम है और लीनियर वेलोसिटी ज्यादा है। इज इट क्लियर? पार्टिसिपेंट्स, इसने VR कैलकुलेट किया, VR के बेसिस पे V1 and V2 कैलकुलेट किया है, एंड इट ट्राइज टू कीप ऑल द फोर एक्सेल स्पीड्स बिटवीन V1 एंड V2। हर एक्सेल की स्पीड को वो V1 V2 में रखने की कोशिश करता है। जिस भी एक्सेल की स्पीड V1 से ज्यादा है उसको मानता है वो स्लाइड स्लिप जोन में है, और जिस भी एक्सेल की स्पीड V2 से कम है उसको मानता है वो स्लाइड जोन में है। जब स्लिप जोन में यानी उसका क्या है, रोटेशन ज्यादा है लीनियर वेलोसिटी कम है, तो रोटेशन को कम करने के लिए ब्रेक फोर्स एनहांस करना पड़ेगा या रिड्यूस करना पड़ेगा? रोटेशन कम है लीनियर वेलोसिटी ज्यादा है, तो इसका रोटेशन बढ़ाने के लिए ब्रेक फोर्स कम करना पड़ेगा या ज्यादा? पार्टिसिपेंट्स, should be allowed sir, brake force should be released, reduce करना पड़ेगा, क्योंकि आप reduce करेंगे तो wheel rotate करना शुरू करेगा। यहाँ पे हो गया reduce BC pressure, तो restore BC pressure, reduce BC pressure, और जिस भी axle का speed V1 V2 के बीच में आ गया उसको मानता है safe zone में, तो यहाँ पे maintain BC pressure। जो dump valve जो तीन काम करता है ना वो इसी के basis पे काम करता है। WSV system में तीनों speed, चारों speed sensor से input लिया, उसके basis पे उसने VR जो हाईएस्ट एक्सेल स्पीड को लिया, उसके बेसिस पे उसने V1 V2 कैलकुलेट किया, और हर एक्सेल की स्पीड को वो V1 V2 में लाने की कोशिश करता है। जिस भी एक्सेल की स्पीड V1 से ज्यादा है उसको मानता है वो स्लिप जोन में है, और उसको जो है V1 V2 में लाने के लिए उसके बीसी प्रेशर को रिस्टोर करता है, और जिस भी एक्सेल की स्पीड V2 से कम है उसको मानता है वो स्लाइड जोन में है, तो उसको जो है V1 V2 में लाने के लिए उसके ब्रेक फोर्स को रिड्यूस करता है, और जिस भी एक्सेल की स्पीड V1 V2 के बीच में है उसको मानता है सेफ जोन में है, तो उसके बीसी प्रेशर को मेंटेन करता है। इज इट क्लियर? क्लियर सर। ठीक है, तो यहां पे रिस्टोर करने के लिए क्या करेगा, आपका ब्रेक वाल को 0 वोल्ट सप्लाई, ब्रेक वाल ओपन, एग्जास्ट वाल को 0 वोल्ट सप्लाई, एग्जास्ट वाल क्लोज्ड, ठीक है ना? तो आपका हो गया रिस्टोर, रिस्टोर बीसी प्रेशर। अब दूसरा हो गया
मेंटेन बीसी प्रेशर, मेंटेन बीसी प्रेशर के लिए यानी कि डीवी से प्रेशर आ रहा है उसको रोक देना है, और बीसी के अंदर प्रेशर है वो मेंटेन रखना है, यानी ब्रेक वाल को बंद करना है और एग्जॉस्ट वाल को बंद करना है। ब्रेक वाल को बंद करने के लिए ब्रेक वाल को 24 वोल्ट का सप्लाई दिया, एग्जॉस्ट वाल को बंद करने के लिए एग्जॉस्ट वाल को 0 वोल्ट सप्लाई पे बंद रहता है। तो ये हो गया मेंटेन बीसी प्रेशर। अब तीसरा केस रिड्यूस बीसी प्रेशर। रिड्यूस बीसी प्रेशर यानी ब्रेक वाल को 24 वोल्ट सप्लाई दिया, ब्रेक वाल बंद हो गया, तो आपका डीवी से जो प्रेशर आ रहा था वो बंद हो गया। अब इसने एग्जॉस्ट वाल को भी 24 वोल्ट का सप्लाई दिया, एग्जॉस्ट वाल ओपन हो गया, तो जो बीसी का प्रेशर है एटमॉस्फेयर को एग्जॉस्ट हो गया। रिड्यूस बीसी प्रेशर। इट इज क्लियर पार्टिसिपेंट्स? सर, तो बीसी प्रेशर इज रेगुलेटेड बाय द कॉरस्पॉन्डिंग डंप वाल इन ऑर्डर टू कीप ईच एक्सएल पेरिफेरियल स्पीड बिटवीन V1 एंड V2, क्योंकि ये V1 एंड V2 को द मोस्ट सेफ जोन या मोस्ट फेवरेबल जोन फॉर स्टोरिंग एडिशन मानता है। इसलिए हर एक्सेल की स्पीड को V1 V2 में। इसमें एक चीज ध्यान दीजिए कि उसने रेफरेंस स्पीड किसको लिया? रेफरेंस स्पीड क्या थी? फास्टेस्ट जो एक्सेल की फास्टेस्ट स्पीड थी उसको उसने VR ले लिया। अब वो जो फास्टेस्ट एक्सेल थी उसको कौन से जोन में मान रहा है? उस एक्सेल की स्पीड V1 से ज्यादा हो गई। V1 से ज्यादा हो गई तो कौन से जोन में आ गया वो एक्सेल? स्लिप जोन सर। स्लिप जोन में आ गया। तो जिस एक्सेल को उसने VR लिया है उसको तो वो परमानेंटली मानता है स्लिप जोन में, तो उसके तो ब्रेक फोर्स को रिड्यूस करेगा, ब्रेक फोर्स को इनहेंस करेगा, रिस्टोर बीसी प्रेशर करेगा, जिससे कि उसका रोटेशन कम हो जाए। ठीक है, इज इट क्लियर? तो जिस एक्सेल को उसने जिस एक्सेल की स्पीड को उसने VR लिया है उसको वो स्लिप जोन में मानता है, उसके ब्रेक फोर्स को रिस्टोर करेगा। इज इट ओके? ओके सर। सर इन दिस सर प्रीवियस स्लाइड विजय कुमार जी थोड़ा जोर से बोलिए। सर प्रीवियस स्लाइड है। हां बोलिए। During reduction of BC pressure, BV and EV two values are written 24. BV is giving 24 volt supply to BV and 24 volt supply to EV. Zero volt supply पे आप normal आपको मैंने बताया था brake wall यहाँ पे है आपका, और this is your brake wall and this is your exhaust wall. Normal condition में आपका brake wall open है, यानी जब 0 वोल्ट सप्लाई यहां पे है तो ब्रेक वाल ओपन है, एग्जॉस्ट वाल आपका क्लोज्ड है 0 वोल्ट सप्लाई पे। जब ब्रेक वाल को 24 वोल्ट सप्लाई दे रहे हैं तो आपका ब्रेक वाल क्लोज्ड हो गया, ये हो गया मेंटेन बीसी प्रेशर, और एग्जॉस्ट वाल 0 वोल्ट है। अब ब्रेक वाल को भी 24 वोल्ट सप्लाई, एग्जॉस्ट वाल को भी 24 वोल्ट सप्लाई दिया तो एग्जॉस्ट वाल ओपन हो जाएगा, तो आपका बीसी प्रेशर वेंटेड टू एटमॉस्फेयर। इज इट ओके विजय कुमार जी? ओके सर। ओके सर, दिस इज 24 वोल्ट सप्लाई to the solenoid wall of the brake, this is 24 volt supply to the brake wall, this is 24 volt supply to the exhaust wall. Okay sir. So WSP system jo basically karta kya hai, wo iske brake wall ya exhaust wall ko 24 volt ka supply ya 0 volt ka supply deta hai, and on the basis of that dump wall regulates the BC pressure. Is it okay? Okay sir. Okay sir. Yes sir. Any doubt hai? Any other query? अब जो अपर थ्रेशोल्ड वेलोसिटी ये हम डिस्कस कर चुके हैं पर फिर भी ब्रीफ में हम कर लेते हैं, कहां गया कर्सर मेरा। हां, अपर थ्रेशोल्ड वेलोसिटी V1 अबाउ विद द एक्सेल इन्वॉल्वड इज कंसीडर्ड बाय द सिस्टम एज स्लिपिंग, ये हम कर चुके हैं ना? यस सर। जिसकी भी स्पीड V1 से ऊपर है उसको मानता है वो स्लिप जोन में। ठीक है, अबाउ विच द एक्सेल इन्वॉल्वड इज कंसीडर्ड बाय द सिस्टम एज स्लिपिंग द एयर प्रेशर इज चार्ज एज यूजुअल इनटू द बीसी। तो एयर प्रेशर क्या होता है जब भी जो स्लिप जोन में है तो क्या हुआ, ब्रेक वाल 0 वोल्ट सप्लाई, एग्जॉस्ट वाल 0 वोल्ट सप्लाई, तो जितना डीवी से प्रेशर आ रहा है उतना बीसी को जा रहा है। इज इट क्लियर? तो द एयर प्रेशर इज चार्ज एज यूजुअल इनटू द बीसी, और V1 का फार्मूला जो है, V1 कैलकुलेशन का फार्मूला है V1 इज इक्वल टू VR माइनस 1.5 प्लस 0.06 VR। इसके बेसिस पे इसलिए आपका V1 इज ऑलवेज लेस देन VR, V1 इज लेस देन VR, तो हमने VR से नीचे हो गया V1। उसके बाद दूसरा है V2 below which the axle involved is considered by the system as sliding, V2 से नीचे वो सेक्शन को मानता है वो स्लाइड जोन में, स्लाइड जोन में, तो उसके लिए क्या बोला इसने, the air pressure is discharged from the respective BC even after the brake application is on, brake application on है
डीवी से प्रेशर आ रहा है, पर आप डब्ल्यूएसपी ने क्या किया, ब्रेक वाल को 24 वोल्ट का सप्लाई दिया, एग्जॉस्ट वाल को 24 वोल्ट का सप्लाई दिया, ब्रेक वाल क्लोज हो गया, एग्जॉस्ट वाल ओपन हो गया, डीवी से प्रेशर आ रहा है वो बीसी को नहीं जा रहा, और बीसी का प्रेशर एटमोस्फेयर को एग्जॉस्ट हो रहा है. इज इट ओके? क्लियर सर. So the air pressure is discharged from the respective BC even after the brake application is on. Brake application on है, DV से BC को pressure आ रहा है, पर वो dump valve जो है, उस particular BC के pressure को reduce कर रहा है, और DV से जो pressure आ रहा है, वो BC में नहीं जाने दे रहा है. और V2 का formula, V2 is equal to VR minus 2.5. यहाँ पे VR minus 1.5 था, यहाँ पे 2.5 plus 0.06 VR, यहाँ पे 0.25 VR. इससे VR is less than V1 is less than V1 and VR. तो आपका हमने जो किया था, ये V2 नीचे हो गया. और इससे नीचे जो जिस भी एक्सल का स्पीड V2 से नीचे उसको मानता है वो स्लाइड जोन में. Is it okay? Okay sir. Okay. Participants, is it clear till here? Yes. Yes sir. आप BC pressure is also regulated by dump valve. In order to keep acceleration and de-acceleration of each axle between the two threshold limits. अभी तक हमने बात किया स्पीड के कंपैरिजन में, यानी VR से फिर V1 V2 हर एक्सल की स्पीड को V1 V2 में रखने की कोशिश करता है. इसके अलावा WSP सिस्टम जो रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी है उसके उससे भी वो एक ACC बोलते हैं, इसे बोलते हैं पॉजिटिव एक्सेलरेशन, एंड DEC नेगेटिव एक्सेलरेशन भी कैलकुलेट करता है. DEC हर एक्सेल के एक्सेलरेशन एंड डीएक्सेलरेशन को वो इस ACC DEC के बीच में रखने की कोशिश करता है. जिस भी एक्सेल का एक्सेलरेशन इज मोर देन AEC उसको मानता है वो स्लिप जोन में है. जिस भी एक्सेल का डीएक्सेलरेशन इज मोर देन DEC इज लेस देन DEC उसको मानता है वो स्लाइड जोन में है. तो जो स्लिप जोन में है उसके BC प्रेशर को रिस्टोर करेगा, जो स्लाइड जोन में है उसके BC प्रेशर को रिड्यूस करेगा, और जो सेफ जोन में है उसके BC प्रेशर को मेंटेन करेगा. इज इट ओके? ओके सर. तो WSP बेसिकली दो कॉन्सेप्ट पे काम करता है. स्पीड आपको बताया था मैंने शुरू में, इंटरवेंशन टैकोमेट्रिक यानी स्पीड कंपैरिजन एंड एक्सेलेरोमीटर यानी एक्सेलरेशन कंपैरिजन. तो ये जो दूसरा जो हम बात कर रहे हैं ये एक्सेलरेशन कंपैरिजन है. अब ये एक्सेलरेशन कंपैरिजन कब काम में आता है कि सपोज आपका रेक जो है 160 किलोमीटर की स्पीड से चल रहा है और इमरजेंसी ब्रेक लगा, चारों व्हील एक साथ जो है ब्लॉक हो गए, तो अब VR मिलेगा, चारों व्हील एक साथ जो है, चारों एक्सल जो है एक साथ जो है उनका रोटेशन जीरो हो गया, अब सिस्टम को VR मिलेगा. VR क्या है? हाईएस्ट एक्सल स्पीड. जब कोई भी एक्सल रोटेट नहीं कर रहा है तो उसको VR मिलेगा? नो सर, जीरो. जब VR नहीं मिलेगा तो वो V1 V2 कैलकुलेट करने का नहीं कर पाएगा और वो उस प्रिंसिपल पे काम नहीं करेगा. तो एक्चुअली उस समय जो होता है चारों एक्सल एक साथ लॉक हो गए, उस समय जो है इट विल वर्क ऑन दिस प्रिंसिपल ACC एंड DEC. वो देखेगा इसका चारों एक्सल का एक्सेलरेशन जो है इट इज लेस देन DEC, और फिर वो क्या करेगा, चारों एक्सल के ब्रेक फोर्स को रिड्यूस करेगा. कब तक रिड्यूस करेगा? जब तक एक एक्सल कम से कम रोटेशन करना शुरू नहीं कर दे. जैसे ही एक एक्सल ने रोटेशन करना शुरू किया उसको VR मिल जाएगा. VR मिलते ही वो फिर V1 V2 कैलकुलेट करेगा और फिर वो V1 V2 के प्रिंसिपल पे चला जाएगा. इज इट ओके? ओके सर. ओके. आपका ACC DEC वाला क्राइटेरिया कब होगा? जब इमरजेंसी ब्रेकिंग हुआ और ब्रेकिंग के साथ ही चारों एक्सल एक साथ लॉक हो गए. एक साथ लॉक होते ही व्हील तो स्लाइड करेगा, अब व्हील को स्लाइड से प्रोटेक्ट करना है. उस समय आपका VR V1 V2 का कांसेप्ट नहीं आएगा क्योंकि चारों एक्सल का स्पीड जीरो हो गया है. तो VR नहीं होगा, VR नहीं होगा तो V1 V2 काम नहीं करेगा. इसलिए WSP सिस्टम इस कांसेप्ट पे काम नहीं करेगा. उस समय WSP सिस्टम इस कांसेप्ट पे काम करेगा कि उसका डीएक्सेलरेशन इज लेस देन DEC, चारों एक्सल के एक्सेलरेशन को ACC और DEC में रखने की कोशिश करेगा. इसलिए इट विल, और ये मानेगा चारों एक्सल हैव एंटर्ड इनटू अ स्लाइड जोन, इट विल रिड्यूस द BC प्रेशर ऑफ ऑल द फोर एक्सल्स. कब तक? अंटिल टिल एटलीस्ट वन एक्सल रिगेन रोटेशन. जैसे ही एक एक्सल ने रोटेशन रिगेन किया इट विल गेट VR, इट विल कैलकुलेट V1 V2 एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट इट विल ट्राई टू कंट्रोल द स्पीड ऑफ ऑल द फोर एक्सल्स बिटवीन V1 एंड V2. ये हम डिस्कस कर चुके हैं
the positive acceleration above which the axle involved is considered by the system as slipping. जब स्लिपिंग होगा तो क्या होगा? The charging of BZ as usual takes place although V1 upper threshold velocity was not exceeded. तो ऐसे भी instances आएंगे जब आपका the velocity your the instantaneous velocity that is between V1 and V2, but your deceleration that is less than more than ACG. तो आपका wheel has introduced a slip zone. तो आपका उस समय जो है restored BC pressure करेगा. और negative deceleration क्या है? Below which the axle involved is considered by the system as sliding. इसके नीचे जो है उसको मानता है वो slide zone में. जब वो slide zone में तो क्या करेगा? The discharge of the BC takes place. Slide zone में तो BC के pressure को क्या करेगा? वो discharge करेगा. तो the discharging of the BC pressure takes place although V2 was not exceeded. If ये वाला condition, if all the axles gets locked and lose addition simultaneously after emergency brake application. Then DC's criteria is followed that is the discharge of the BC takes place until at least one axle regain addition and get rid of locking. जब तक एक axle कम से कम वापस से rotate करना ना शुरू कर दे, addition regain कर लेगा और rotation करना शुरू करेगा. जैसे ही वो rotate करना शुरू करेगा, उसके बाद V1, V2 और के criteria पे pass करेगा. Is it okay? Okay sir. Okay sir. अब अब हम काम कर अब ये बात करते हैं एक सिंगल व्हील का कंट्रोल लॉजिक जो WST सिस्टम जो सिंगल व्हील का जो जिस को उसने VR लिया था जिस ये आपने सबसे पहले उसने VR का हाईएस्ट एक्सेल स्पीड को VR लिया उसके बेसिस पे उसने V1 कैलकुलेट किया. दिस इज योर V1 सबसे पहले VR के बेसिस पे उसने V1 एंड V2 कैलकुलेट किया एंड इट ट्राई टू कीप ऑल द फोर एक्सेल स्पीड्स इनटू V1 एंड V2. उसके अलावा साथ में ही वो ACC एंड DCC उसने कैलकुलेट किया. ठीक है, और इट ट्राइज टू कीप ऑल द फोर एक्सेल स्पीड्स between V1 and V2 and the instantaneous acceleration of each axle between ACC and DCC. अब यहाँ पे इस ग्राफ को this is your brake valve, this is your exhaust valve of the dump valve. यहाँ पे जो लाइन है वो इंडिकेट करती है 24 volt supply और जहां लाइन नहीं है वहां पे 0 volt supply. Is it clear? Okay sir. अब यहाँ पे brake valve को 0 volt supply है तो brake valve open है या closed है? Participants, sir, brake valve for supply है तो close है sir. नहीं brake यहाँ पे brake valve को अब ये line ही का मतलब brake valve को 0 volt supply है. 0 volt supply है तो brake valve open है या close है? 0 volt supply है तो वो open है sir brake valve. Brake valve open है. Exhaust valve को 0 volt supply है, exhaust valve open है या close है? Close रहता है sir. ये बिल्कुल ये चीज कांसेप्ट समझ लीजिए आप. उसके बाद यहां पे ये लाइन इंडिकेट करता है 24 वोल्ट सप्लाई टू ब्रेक वाल. अब ब्रेक वाल को 24 वोल्ट सप्लाई हुआ था, ब्रेक वाल ओपन है या क्लोज? ओपन है सर, है क्लोज, क्लोज. जैसे ही ब्रेक वाल को 24 वोल्ट सप्लाई मिलेगा ब्रेक वाल क्लोज्ड हो जाएगा. ये ब्रेक वाल क्लोज, एग्जॉस्ट वाल को यहां पे सप्लाई है? जी सर. यहां पे एग्जॉस्ट वाल को सप्लाई है क्या? नो सप्लाई. नहीं नहीं सर. यानी एग्जॉस्ट वाल्व को 0 वोल्ट है, 0 वोल्ट है तो एग्जॉस्ट वाल्व ओपन है या क्लोज्ड है? क्लोज है सर. क्लोज. अब यहां पे ब्रेक वाल्व को 24 वोल्ट सप्लाई है, ब्रेक वाल्व ओपन है या क्लोज? क्लोज हो गया. क्लोज हो जाएगा. यहां पे एग्जॉस्ट वाल्व को 24 वोल्ट सप्लाई है, एग्जॉस्ट वाल्व ओपन है या क्लोज? क्लोज ओपन सर. ओपन हो जाएगा. जैसे एग्जॉस्ट वाल्व को 24 वोल्ट सप्लाई मिलेगा एग्जॉस्ट वाल्व ओपन हो जाएगा. Is it okay? अब देखिए ये क्या है, when brake valve is open, exhaust valve is closed, restore BC pressure, यानी BC pressure आपका increase होगा, हो रहा है? Participants, when your brake valve is open, exhaust valve is closed, तो आपका restore BC pressure, तो BC pressure enhance हो रहा है? यहाँ तक this is your BC pressure. BC pressure enhance हुआ ना? Yes sir. Yes sir. यहाँ पे क्या है आपका? Brake valve close, exhaust valve close.
यानी मेंटेन बीसी प्रेशर, जो बीसी प्रेशर है वो मेंटेन हो रहा है। पार्टिसिपेंट्स यस सर, यस सर। अब यहाँ पे आपका ब्रेक वाल क्लोज, एग्जास्ट वाल ओपन, तो क्या हो गया? रिड्यूस बीसी प्रेशर, बीसी प्रेशर रिड्यूस हो रहा है। सर ये समझ में आ गया? समझ में आ गया सर। आप देखिए, इनिशियली जिस एक्सेल को उसने हाईएस्ट एक्सेल स्पीड को वीआर लिया, उसको कौन सी जोन में मान रहा है? ये एक्सेल कौन सी जोन में आ गया? सिस्टम ने हाईएस्ट एक्सेल स्पीड को वीआर लिया, उसके बेसिस पे उसने वी1 एंड वी2 कैलकुलेट किया। अब जो हाईएस्ट एक्सेल स्पीड था दैट इज मोर देन वी1, इसको कौन सी जोन में मान रहा है? स्लिप जोन सर। स्लिप जोन में, स्लिप जोन में मान रहा है, तो इसका क्या होगा? बीसी प्रेशर को क्या करना पड़ेगा हमें? ब्रेक फोर्स अप्लाई करना सर। हाँ, बीसी प्रेशर को रिस्टोर करना है, यानी इसका रोटेशन को हमें कम करना है। रोटेशन को कम करने के लिए हमने बीसी प्रेशर को रिस्टोर किया, तो डब्ल्यूएसपी सिस्टम ने डंप वाल को मैसेज दिया, 0 वोल्ट सप्लाई टू ब्रेक वाल, 0 वोल्ट सप्लाई टू एग्जास्ट वाल, ब्रेक वाल ओपन, एग्जास्ट वाल क्लोज। तो आपका जो डीवी से प्रेशर आ रहा था वो बीसी में जाना शुरू हुआ। जैसे डीवी से बीसी में प्रेशर जाना शुरू हुआ, आपका पीआर जो हाईएस्ट एक्सेल स्पीड था वो रिड्यूस होना शुरू हुआ। कब तक बीसी में प्रेशर जाएगा? जब तक आपका हाईएस्ट एक्सेल स्पीड रिचेज V1। जैसे ही V1 आ गया, ये मानता है नाउ द एक्सेल हैज एंटर्ड इनटू अ सेफ जोन, इट विल मेंटेन बीसी प्रेशर। मेंटेन बीसी प्रेशर के लिए क्या करेगा? डब्ल्यूएसपी जो है डंप वाल को मैसेज देगा, 24 वोल्ट सप्लाई टू ब्रेक वाल क्लोज, 0 वोल्ट सप्लाई टू एग्जास्ट वाल क्लोज, मेंटेन बीसी प्रेशर। अब बीसी प्रेशर मेंटेन हो गया। जब बीसी प्रेशर मेंटेन रहेगा तो धीरे धीरे उसका स्पीड कम होगा, होगा ना? यस सर। स्पीड भी कम होगा और डी एक्सेलरेशन भी होगा। अब यहां पे आप देखिए, इस इंस्टेंस पे योर वेलोसिटी इज बिटवीन V1 एंड V2, बट योर इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन दैट हैज रीच्ड बिलो डीसी। अब इस पे यहां पे व्हील को कौन से जोन में मान रहा है? ये कौन से जोन में व्हील इंटर हो गया? Gives 24 volt supply to brake wall close, 24 volt supply to exhaust wall open, तो आपका BC का pressure atmosphere में exhaust होना शुरू हुआ। जैसे BC का pressure atmosphere में exhaust होना शुरू हुआ, आपका brake force कम हुआ, brake force कम होने से इसका acceleration बढ़ेगा, और ठीक है ना, इसका जैसे brake force कम हुआ acceleration बढ़ेगा, पर brake लगा हुआ तो जो speed है धीरे धीरे और कम होगा। यहाँ पे instance आएगा, अब यहाँ तक हुआ आपका, यहाँ पे आते ही दस डी एक्सेलरेशन जो है वापस एसी एंड डीसी के बीच में आ गया, सेफ जोन में आ गया। अगेन मेंटेन बीसी प्रेशर, मेंटेन बीसी प्रेशर को ब्रेक वाल को जो है 0 वोल्ट सप्लाई, ब्रेक वाल को 24 वोल्ट सप्लाई, मेंटेन बीसी प्रेशर के लिए ब्रेक वाल 24 वोल्ट सप्लाई, एग्जास्ट वाल 24 वोल्ट, एग्जास्ट वाल को जो है आपका 0 वोल्ट सप्लाई, मेंटेन बीसी प्रेशर, ठीक है ना? तो आपका ब्रेक वाल क्लोज हो गया 24 वोल्ट सप्लाई पे, एग्जास्ट वाल 0 वोल्ट सप्लाई पे क्लोज, मेंटेन बीसी प्रेशर। अब मेंटेन बीसी प्रेशर से धीरे धीरे क्या होगा, जब बीसी प्रेशर मेंटेन है तो स्पीड कम होगा, इंस्टेंस विल कम वेयर योर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी दैट विल बिकम लेस देन V2। जैसे ही V2 से कम होगा, अगेन डब्ल्यूएसपी सिस्टम विल सेंस दैट द व्हील हैज एंटर्ड इनटू कौन सा जोन में? स्लाइड जोन में। स्लाइड जोन में एंटर हो गया तो इसके बीसी प्रेशर को फिर रिड्यूस करना, इट विल गिव मैसेज टू द डंप वाल, यानी 24 वोल्ट वोल्ट टू द डंप वाल, ब्रेक वाल एंड 24 वोल्ट टू द एग्जास्ट वाल। तो आपका ब्रेक वाल जो है क्लोज, एग्जास्ट वाल ओपन हुआ, बीसी प्रेशर विल बी वेंटेड टू एटमॉस्फेयर एंड सो ऑन, द प्रोसेस विल गो ऑन। इज इट ओके सर? ओके सर। ये आपका सिंगल व्हील का है और ये आपका एक्चुअल ग्राफ है जो WST सॉफ्टवेयर से
कोच में माउंटेड जो WSC सॉफ्टवेयर उससे लिया गया है। ये आपका VR है, इट ट्राइज टू कीप ऑल द फोर एक्सेसरीज बिटवीन V1 एंड V2। इज इट ओके? ओके सर। ओके सर। पार्टिसिपेंट्स? ओके सर। ओके ओके सर। अब ड्यूमेटिक एंड इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस WSP का देख लेते हैं। WSP में हमने डिस्कस किया था, ये WSP सॉफ्टवेयर है, इसको इनपुट दे रहा है आपका स्पीड सेंसर, चारों स्पीड सेंसर्स ने इनपुट दे दिया और स्पीड सेंसर के इनपुट के बेसिस पे WSP सिस्टम VR V1 V2 कैलकुलेट करता है एंड ACC DCC कैलकुलेट करता है एंड इट ट्राइज टू कीप ऑल द फोर एक्सेल्स इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बिटवीन V1 एंड V2 एंड द इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन ऑफ ऑल द फोर एक्सेल्स बिटवीन ACC एंड DCC। तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन ACC एंड DEC के बीच में रखने की कोशिश करता है एंड इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बिटवीन V1 एंड V2। इज इट ओके? ओके सर। ओके सर। ये आपका स्पीड सेंसर जो जहां पे लगा होता है एक्सेल पे स्पीड सेंसर के लिए बेसिकली दिस इज अ फोनिक फिश हैविंग 80 टीथ एंड स्पीड सेंसर फोनिक व्हील एंड स्पीड सेंसर। ये स्पीड सेंसर जो है बेसिकली आपका जो एयर गैप जो है वेरिएशन ऑफ दिस एयर गैप उसके बेसिस पे इसमें करंट इंड्यूस होता है। इसपे स्पीड सेंसर 15 वोल्ट पे काम करता है, इसमें जो स्पीड सेंसर में सप्लाई जो है WSP सिस्टम के थ्रू 15 वोल्ट का सप्लाई जाता है। अब ये जो स्पीड सेंसर जो ये फोनिक व्हील एंड स्पीड सेंसर के बीच में कोई डायरेक्ट कॉन्टेक्ट नहीं है, देयर इज एन एयर गैप। The variation in this air gap, the rate at which this air gap is varied, basis on the basis of that pulses are generated and they are communicated to the WSP software. और उसके basis पे WSP software VR, V1, V2 calculate करता है। अब ये जो है variation in gap कैसे है कि ये speed sensor और जो teeth के बीच में जो gap है वो और बाद में जब pitch आता है उसके बीच में जो gap का variation है उस variation के basis पे वो speed calculate करता है। यहाँ पे मेटल टू मेटल कॉन्टेक्ट नहीं है, इसमें जो गैप जो है सभी के अंदर अब 0.9 से 1.4 के बीच में रखना है, चाहे फेवली का वो स्पीड सेंसर है या नॉर्बेम्से का है। पहले एक्चुअली नॉर्बेम्से ने तो दे रखा था अपना वॉइस इज नॉट ऑडिबल सर, इट्स नॉट ऑडिबल। सर योर वॉइस इज नॉट ऑडिबल, प्लीज। ऑडिबल सर। कॉल आ रहा होगा सर, पता है। हेलो। हेलो सर, आवाज आ रहा है मेरा? यस सर, यस सर, नाउ इट्स ऑडिबल। तो बीच में आप लोगों का रिस्पांस नहीं आ रहा है बिल्कुल भी सर? अभी आ रहा है सर। फॉर सम टाइम योर वॉइस इज नॉट ऑडिबल, नाउ इट्स ओके।
अब जो ये डंप वाल्व है, डंप वाल्व में मैंने आपको बताया था एक ब्रेक वाल्व, एक एग्जॉस्ट वाल्व और एक कॉमन। तो डंप वाल्व में जो डब्ल्यूएसपी जो मैसेज देता है, वन इज ब्रेक वाल्व, वन इज एग्जॉस्ट वाल्व, और ये कॉमन है। कॉमन जो है न्यूट्रल सप्लाई करने के लिए हो गया, जब इसको 24 वोल्ट सप्लाई देता है तो ब्रेक वाल्व ऑपरेट होता है, इधर 24 वोल्ट सप्लाई देता है तो एग्जॉस्ट वाल्व ओपन होता है। अब इसके अलावा एक इसमें है प्रेशर स्विच। डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर को पावर सप्लाई जो है प्रेशर स्विच के थ्रू आता है। दिस प्रेशर स्विच इज रेगुलेटेड बाय एफपी प्रेशर। ये प्रेशर स्विच जो है आपका ब्रेक कंटेनर में माउंटेड होता है और ये एफपी प्रेशर से रेगुलेटेड है, सिंक्रोनाइज्ड है। व्हेनेवर द एफपी प्रेशर whenever the FP pressure is in the range of 1.8 plus minus 0.2 kg per centimeter square, जब भी FP का pressure 1.8 plus minus 0.2 यानी 1.6 से 1.2 kg के बीच में है, उस समय ये जो WSP software को power supply on रखता है। और जब भी FP का pressure 1.8 plus minus 0.2 से कम हो जाता है, यानी 1.6 से जब भी कम हो जाता है, एक टाइम डिले स्विच के द्वारा आफ्टर ए टाइम डिले ऑफ 10 मिनट्स इट कट ऑफ द पावर सप्लाई टू डब्ल्यूएसपी सिस्टम। तो डब्ल्यूएसपी सिस्टम को एक तरह से स्लीप मोड में ले जाता है। इट इज रेगुलेटेड बाय द एफपी प्रेशर। एफपी प्रेशर 1.8 प्लस माइनस 0.2 अगर ट्रेन चल रहा है तो हमेशा एफपी प्रेशर 1.8 प्लस माइनस 0.2 से ज्यादा रहेगा, यानी क्योंकि जब ट्रेन चल रहा है 6 केजी से ज्यादा रहेगा। तो आइडल कंडीशन में जब ट्रेन जो है उस पे जो है उसको जो है डेडलाइन पे डाल दिया है या स्टेशन पे जो है लोकोमोटिव को डिटैच कर दिया है, उसके बाद जैसे ही एफपी प्रेशर 1.8 प्लस माइनस 0.2 से कम आएगा, आपका डब्ल्यूएसपी सिस्टम जो है जो प्रेशर स्विच जो है डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर को जो है सप्लाई बंद कर देगा, उसको स्लिप मोड में ले जाएगा थ्रू ए टाइम डिले स्विच ऑफ 10 मिनट्स। इज इट ओके? और उसके अलावा ये डब्ल्यूएसपी सॉफ्टवेयर इट इज माउंटेड इन एन एसी कोच इन द एसी कंट्रोल पैनल। जो एसी कंट्रोल पैनल कोच में लगा होता है उसमें जो है माउंटेड रहता है, नॉन एसी कोचेज में ब्रेक कंटेनर के बाजू में रहता है। इसमें जो है जो आपको मैंने बताया था डब्ल्यूएसपी को जो सप्लाई आ रही है प्रेशर स्विच के थ्रू ये सप्लाई जो है आपका डब्ल्यूएसपी के मदरबोर्ड पर आ गई। 110 वोल्ट डीसी सप्लाई होती है ये। और उसके बाद इसमें ये जो दो टर्मिनल है दे आर फॉर इनपुट, इसको बोलते हैं ये दिस इज कॉल्ड एज मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड में जो दो टर्मिनल है ये फॉर स्पीड सेंसर का इनपुट एंड डंप वाल्व को आउटपुट के लिए। और उसके अलावा यहाँ पे ये स्क्रीन है, ये जो है इसके रिजल्ट्स डिस्प्ले करती है। और इसमें यहाँ पे केवीआई में जो है चार बटन है और इसमें फ्यूली वाला जो है उसमें तीन बटन है। उसमें से हमारे काम के बेसिकली तीन बटन ही है। S1 is for display. जब भी आप S1 दबाएंगे तो स्क्रीन पे जो है डिस्प्ले होगा, डिस्प्ले में कोड आएगा। अगर 99 कोड आता है इट मींस एवरीथिंग इज ओके, 95 कोड आता है यानी सिस्टम में कोई प्रीलोड एरर था बट नाउ इट हैज बीन रेक्टिफाइड एंड द सिस्टम इज ओके। उसके अलावा अगर 88 आता है यानी दीज आर द रिजल्ट्स ऑफ द पल्स टेस्टिंग, 89 द सिस्टम इज रेडी फॉर पल्स टेस्टिंग, इस तरह के कोड डिस्प्ले करता है। और जो फर्स्ट टेस्ट के बाद रिजल्ट आते हैं वो भी यहाँ पे डिस्प्ले होते हैं, वो कैसे होते हैं वो आगे हम देखेंगे। उसका S2 बटन है, ये टेस्ट बटन है। टेस्ट बटन है, इसको दबा के हम डंप वाल्व के सीक्वेंस को चेक करते हैं, ऑपरेशन के सीक्वेंस को चेक करते हैं कि उनके कनेक्शन सही है या नहीं है। जैसे ही आप ये स्टेशनरी मोड में आप बीपी का प्रेशर ड्रॉप कीजिए, क्योंकि आपको मैंने बताया था डब्ल्यूएसपी सिस्टम कब काम करता है जब ब्रेक एप्लीकेशन होता है। ब्रेक एप्लीकेशन के लिए बीपी के प्रेशर को ड्रॉप करना, आप बीपी के प्रेशर को ड्रॉप कीजिए, उसके बाद जो है S2 बटन को दबाइए। जैसे ही S2 बटन को दबाएंगे सबसे पहले कोड आएगा 89, यानी द सिस्टम इज प्रिपेयरिंग इटसेल्फ फॉर डंप पर्जिंग टेस्ट। पर्जिंग टेस्ट के लिए फिर 89 के बाद धीरे धीरे क्या होगा, सबसे पहले पहला जो ब्रेक सिलेंडर वो ऑपरेट होना चाहिए, फिर दूसरा नंबर ब्रेक सिलेंडर, फिर तीसरा नंबर ब्रेक सिलेंडर और फिर चौथा नंबर ब्रेक सिलेंडर। तो ऐसे जो है ये सीक्वेंस में ऑपरेट होना चाहिए। अगर सीक्वेंस में ऑपरेट नहीं होता है इसका मतलब कनेक्शन, यानी पहला और दूसरे के डंप वाल्व में कनेक्शन में गलती हो सकता है। तो आप जैसे ही S2 बटन दबाते हैं पहले उसकी जगह पहला ब्रेक सिलेंडर में ऑपरेट हो गया, अगर दूसरा होता है यानी ब्रेक जो डंप वाल्व के कनेक्शन जो है इंटरचेंज हो गए,
और आप उनके कनेक्शन को सही कर दीजिए। उसके बाद S3 इज द क्लियर बटन, ये जो डाटा लोगे ना उसको क्लियर करने के लिए। स्पीड सेंसर ये हम डिस्कस कर चुके हैं, इसमें 15 वोल्ट के सप्लाई पे काम करता है और इसमें जो है मेटल टू मेटल कॉन्टेक्ट नहीं होता, गैप जो है 0.9 से 1.4 के बीच में रखते हैं बिटवीन द स्पीड सेंसर एंड द फोनिक बिट। अब क्वांटिटी पर कोच ऑफ द WSP कंपोनेंट्स, सबसे पहला जो WSP सॉफ्टवेयर जो है जो इट कंप्राइजेस ऑफ 3 कार्ड्स, मदरबोर्ड, पावर बोर्ड एंड एक्सटेंशन कोर्ड। ये एक रहता है जो AC कोच में AC कंट्रोल पैनल पे रहता है, नॉन AC कोचेज में AC कंटेनर के वो जो ब्रेक कंटेनर है अंडर फ्रेम में उसके बाजू में रहता है। फोनिक व्हील हर एक्सल पे एक होता है, एक WSP सिस्टम एक कोच के लिए है तो 4 एक्सल, तो 4 फोनिक व्हील हो गए। स्पीड सेंसर हर एक्सल पे एक स्पीड सेंसर होता है, फोनिक व्हील के साथ स्पीड सेंसर होता है तो 4 स्पीड सेंसर हो गए। अब इस हर स्पीड सेंसर के लिए एक अलग जंक्शन बॉक्स होता है जहां पे कि स्पीड सेंसर को WSP से कनेक्ट करते हैं, तो वो 4 स्पीड सेंसर के जंक्शन बॉक्स हो गए। हर एक्सल के लिए एक डंप वाल होता है तो 4 आपके डंप वाल हो गए। अब डंप वाल के जंक्शन बॉक्स जो है, एक बोगी के लिए जो 2 डंप वाल है उसका एक कॉमन जंक्शन बॉक्स पहले हुआ करता था, तो पहले टोटल एक कोच में 2 जंक्शन बॉक्स होते थे, अब जो है उसमें कंफ्यूजन हो जाता था, वो इंटरचेंज होते थे कनेक्शन, तो इसलिए उसको एलिमिनेट करने के लिए हर डंप वाल का इंडिविजुअल जंक्शन बॉक्स दे दिया। तो अब जो है नए कोचेज हैं, पुराने कोचेज में आपको 2 जंक्शन बॉक्स मिलेंगे डंप वाल के लिए, अब हर जंक्शन डंप वाल के लिए एक जंक्शन बॉक्स मिलेगा, तो 4 जंक्शन बॉक्स। प्रेशर स्विच जो WSP के पावर सप्लाई कंट्रोल करता है, ये ब्रेक कंट्रोल में लगा रहता है और एक कोच के लिए एक होता है। अब वर्किंग ऑफ प्रेशर, अब WSP का टेस्टिंग, पार्टिसिपेंट्स आर यू इंटरेस्टेड, कैरी करें या बंद कर दें? कंटिन्यू सर, प्लीज कंटिन्यू सर, कंटिन्यू 10 मिनट कंटिन्यूअस करके फिर वी विल हैव 20 मिनट्स ब्रेक एंड आफ्टर दैट नेक्स्ट सेशन दैट विल बी आल्सो मैं लूंगा आपका FIBA और उस पे, और उसके बाद फिर फीडबैक सेशन होगा हमारा 1 बजे, ठीक है पार्टिसिपेंट्स? यस सर, यस सर। आप WSP के सिस्टम को चेक टेस्टिंग जो है WSP का, सबसे पहले तो हमें प्रेशर स्विच को टेस्ट करना है, तो प्रेशर स्विच के लिए लिमिट आपको मैंने बता रखा था FP का 1.8 प्लस माइनस 0.2 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर, तो आप FP के प्रेशर को 1.8 प्लस माइनस 0.2 से नीचे लेके जाइए, तो आपका थ्रू ए टाइम डिले स्विच WSP अगर प्रेशर स्विच सही काम कर रहा है तो 10 मिनट बाद जो है वो WSP का पावर सप्लाई बंद कर देगा। अगर वो बंद कर देता है यानी प्रेशर स्विच का ये पावर सप्लाई बंद करने का वर्किंग ठीक है। अब उसके बाद फिर जब बंद कर देता है आप FP के प्रेशर को वापस रिस्टोर कीजिए, जैसे FP का प्रेशर 1.8 प्लस माइनस 0.2 आते ही इमीडिएटली यू शुड स्विच ऑन द पावर टू WSP, WSP की पावर सप्लाई को स्विच ऑन कर देना चाहिए। तो ये अगर दोनों काम करता है तो प्रेशर स्विच आपका ओके है, तो प्रेशर स्विच की टेस्टिंग के लिए ये प्रोसीजर है। दूसरा, आप S2 बटन जब दबाएंगे इसमें, इसमें जब S1 बटन दबाते हैं जो कि डिस्प्ले बटन है, तो आपका सबसे पहले कोड 99 आना चाहिए। 99 का मतलब है सिस्टम इज ओके, देयर इज नो एरर इन द सिस्टम। उसके बाद आप S2 बटन दबाएंगे तो पर्जिंग टेस्ट होगा। पर्जिंग टेस्ट होने के बाद, पर्जिंग टेस्ट में आपको सीक्वेंस चेक करना है कि सबसे पहले XL1, XL2, फिर XL3, फिर XL4 के जो है वो ऑपरेशन हो। तो इसके लिए जो आपका XL1, 2, 3, 4 का नंबरिंग कैसे है, उसके लिए आप ब्रेक कंटेनर की तरफ फेस करके खड़े हो जाइए। कोच में जो ब्रेक कंटेनर अंडर फ्रेम में लगा हुआ है, आपका एक्सट्रीम राइट जो है दैट विल बी XL1, उसके बाद XL2 एंड XL3 एंड XL4। आप ब्रेक कंटेनर की तरफ फेस करके खड़े हो जाइए, योर एक्सट्रीम राइट हैंड दैट विल बी XL1, फिर XL2 एंड XL3 एंड XL4, इस तरह से नंबरिंग होता है। तो आप जब
फर्स्ट टेस्ट करते हैं तो सबसे पहले एक्सएल वन के ब्रेक सिलेंडर ऑपरेट होने चाहिए, उसके बाद फिर एक्सएल टू के, फिर एक्सएल थ्री के, फिर एक्सएल फोर के. इज इट ओके? ओके सर. सर वन डाउट. हाँ बोलिए सर. This pressure switch working pressures you have told me 1.6 to 2 kg per centimeter square. 1.8 plus minus 0.2 का yes, FP pressure जो है in that range. इस पे जो है आपका pressure switch synchronized है कि जब भी pressure switch में FP का pressure 1.8 plus minus 0.2 से कम होते ही वो WSP को slip mode में ले जाएगा. तो WSP के supply को बंद करेगा. That will be through a 10 minute time delay switch. तो 10 minute के बाद supply बंद करेगा. Okay. Sir, my doubt is whether this is same for both FTL and KBI. हाँ, yeah, it is same for both. पहले ऐसा होता था KBI में BP पे वो synchronized था, FP पे ये FTL में ये FP पे था. अब yes. बाद में जो है दोनों के लिए FP पे कर दिया. And दोनों के लिए यही range है 1.8 plus minus 0.1. Okay, sir. Thank you. Okay. Is it okay, Vijay? Okay. Yes, sir, एक डाउट है. यदि कभी ट्रेन को सिंगल पाइप वर्किंग कराना पड़े तब प्रेशर स्विच काम नहीं करेगा सर? फिर तो नहीं, उस समय ये काम नहीं करेगा. तो डंपर भी हमारे काम नहीं करेंगे. हाँ, तो इसलिए आपने एलएचबी कोचेज में आपको सिंगल पाइप का प्रोविजन नहीं देखा होगा, बल्कि एक एडिशनल गार्ड के पास एक एडिशनल पूरा एक कोच से दूसरे कोच तक. सपोज एक पर्टिकुलर कोच का एफपी या बीपी में प्रॉब्लम हो गया तो उस कोच को बाईपास करके पूरे रेक का सिंगल रेक नहीं करेगा. वो उस कोच को बाईपास करके उससे पहले वाले कोच से उसके नेक्स्ट कोच को जो है फ्लेक्सिबल पाइप से जो है वो कनेक्ट करता है. पार्टिसिपेंट्स ओके. अब एलएचबी के अंदर पहले आईसीएफ में हम जो है उसको सिंगल पाइप कर देते थे. एलएचबी में सिंगल पाइप नहीं करते हैं. गार्ड के पास जो है और एसी कोचेज में वो एक फ्लेक्सिबल कपलिंग रहता है एक कोच से दूसरे कोच को कनेक्ट करने के लिए. मतलब बीच वाले कोच को आइसोलेट करके उससे पहला वाले कोच से उसके नेक्स्ट कोच को तो उससे कनेक्ट करके हम सिंगल पाइप नहीं करते हैं, उसको ट्विन पाइप रखते हैं इसमें. इज इट ओके? ओके सर. ओके. अब अगर 99 जैसे हम S1 बटन दबाते हैं 99 आता है, इट मींस द सिस्टम इज ओके. 95 आता है, इसका मतलब देयर वाज सम एरर इन द सिस्टम, प्रीवियस लॉग फॉल्ट कोड था, बट दैट हैज बीन दैट वाज अ वोलेटाइल वन एंड दैट हैज बीन इरेज्ड. द सिस्टम 95 का मतलब भी ओके ही है. अब 7201 जब हम S1 बटन दबाते हैं, अगर कोड 7201 आता है, इसका मतलब एक एक्सेल पे, किसी एक एक्सेल पे एरर है. 72 का मतलब है एक एक्सेल पे एरर है. 73 का मतलब है मोर देन वन एक्सेल पे एरर है. यानी मोर देन वन का मतलब होगा दो पे भी एरर हो सकती है, तीन पे भी एरर हो सकती है, चार पे भी. इसमें एरर किसकी होगी? इनपुट किससे मिल रहा है? स्पीड सेंसर से. आउटपुट किससे मिल रहा है? डंप वाल से. एरर या तो स्पीड सेंसर की होगी या डंप वाल की होगी. तो 72 का मतलब है एरर ऑन वन ऑफ द एक्सल, इट मे बी ऑफ द स्पीड सेंसर, इट मे बी ऑफ द डंप वाल. और 73 का मतलब है एरर ऑन मोर देन वन एक्सल, दो एक्सल पे, तीन एक्सल या चारों एक्सल पे. उसके लिए एरर एसएस स्पीड सेंसर की एरर या डंप वाल की एरर, दोनों में किसी को. वो कौन सी एरर, वो आगे हम बताएंगे कि वो जो एरर का जो कोड है उससे कि आइडेंटिफाई करेंगे कि ये स्पीड सेंसर का एरर है या डंप वाल का एरर है. उसके बाद 888888 जब भी आता है, यानी द सिस्टम इज डिस्प्लेइंग द रिजल्ट ऑफ फर्स्ट टेस्ट. जब हम S2 बटन दबाते हैं सबसे पहले 89 आएगा, यानी द सिस्टम इज रेडी फॉर कंडक्टिंग द पर्जिंग टेस्ट. जैसे पर्ज टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा उसका जो रिजल्ट शो करेगा वो 8888 से करेगा. यानी दीज आर द रिजल्ट्स ऑफ फर्स्ट टेस्ट. 888 के बाद फिर वो कोड डिले करेगा, डिस्प्ले करेगा. अब 03 का मतलब है ये एरर जो 03 है, ये एरर मदर, यानी जो एरर रिफ्लेक्ट कर रहा है वो मदरबोर्ड में है. ये एरर मदरबोर्ड में क्या है आपका? इनपुट टू फ्रॉम द स्पीड सेंसर, आउटपुट फ्रॉम द डंप वाल. तो इनपुट फ्रॉम द स्पीड सेंसर, आउटपुट फ्रॉम द डंप वाल, दे आर ऑन द मदरबोर्ड. तो ये एरर कहां की है? मदरबोर्ड की, यानी स्पीड सेंसर या डंप वाल की एरर है, वो ये डिपिक्ट करता है. अब जैसे ही हमने देखो S2 बटन दबाया, उसके बाद उसने फर्स्ट टेस्ट किया और उसके बाद ये रिजल्ट सपोज इस तरह का शो कर रहा है 8888, यानी दीज आर द रिजल्ट्स ऑफ फर्स्ट टेस्ट, यानी सीक्वेंस ऑफ चेकिंग ऑफ द डंप वाल व्हेन द ट्रेन इज इन स्टेशनरी मोड. फिर आपने 72 आया, इट मींस क्या हो गया? एरर ऑन वन एक्सल. और ये एरर किसका है? मदरबोर्ड का एरर है. 03 यानी मदरबोर्ड का एरर है.
अब यहां पे जो है ये कोड डिस्प्ले करता है कि कौन सा एरर है। फर्स्ट डिजिट रिप्रेजेंट करता है एक्सेल नंबर, सेकंड डिजिट रिप्रेजेंट करता है एरर कोड। जो सेकंड डिजिट है इसमें ये सेकंड डिजिट 4 है, 3 और 4 दे आर रिलेटेड टू डंप वाल्व एंड 1 एंड 2 दे आर रिलेटेड टू स्पीड सेंसर। अगर यहां पे 3-1 होता इट मींस द एरर इज ऑन द थर्ड एक्सल एंड इट इज ऑफ स्पीड सेंसर ओपन और शॉर्ट सर्किट। अगर यहां पे 3-2 होता द एरर इज ऑन द थर्ड एक्सल, इट इज ऑफ स्पीड सेंसर सिग्नल एरर, यानी एयर गैप प्रॉपर नहीं है। और अगर 3-3 होता इट इज एरर ऑन द थर्ड एक्सल एंड इट इज ऑफ द डंप वाल्व शॉर्ट सर्किट। अगर यहां अब यहां पे 3-4 है इसका मतलब इट इज एरर ऑन द थर्ड एक्सल एंड इट इज ऑफ द डंप वाल्व ओपन सर्किट, इट इज ओके। अगर इसकी जगह सपोज ये 2-4 होता या 2-3 होता, 2-3 इट इज एरर ऑन द सेकंड एक्सल एंड द एरर इज ऑफ डंप वाल्व शॉर्ट सर्किट, इज इट ओके? पार्टिसिपेंट्स ओके सर, ओके ओके सर। और उसके बाद लास्ट में वापस 7-2 आना जरूरी है। 7-2 आ गया नहीं आपका टेस्ट कंप्लीट हो गया। ये इसलिए कि सपोज यहां पे 7-3 होता, अगर 7-3 होता तो एरर ऑन मोर देन वन एक्सल है। फिर यहां पे ये तो मदरबोर्ड का, क्योंकि स्पीड सेंसर और डंप वाल्व दोनों मदरबोर्ड के एरर है, तो 0-3-0 आएगा। उसके बाद मोर देन वन एक्सल में हो सकता था 1-2-0-1, फिर आपने इतना ही देख के छोड़ दिया ये एरर है। तो जब तक वापस 7-3-0-1 नहीं आता, क्योंकि 7-3-0-1 से शुरू हुआ, तो जब तक 7-3-0-1 नहीं आता तब तक आपको वॉच करना है। जैसे वापस से 7-3-0-1 आ गया यानी आपका टेस्ट कंप्लीट हो गया। तो 1-2-0-1 उसके बाद हो सकता था 3-1-0-1 और उसके बाद 7-3-0-1 आ गया तो यानी आपका टेस्ट कंप्लीट हो गया, क्योंकि 7-3-0-1 से शुरू हुआ, मदरबोर्ड आ गया, एरर आ गया, उसके बाद 1-2-0-1 यानी एरर ऑन फर्स्ट एक्सल एंड इट इज ऑफ स्पीड सेंसर सिग्नल एरर, यानी एयर गैप प्रॉपर नहीं है। फिर सेकंड एरर इज ऑन थर्ड एक्सल, इट इज ऑफ स्पीड सेंसर ओपन सर्किट, और उसके बाद 7-3-0-1 आ गया। अगर 7-3-0-1 ना हो गया, सपोज यहां पे आ जाता 4-3-0-1, इट मींस एरर ऑन फोर्थ एक्सल एंड इट इज ऑफ डंप वाल्व ओपन सर्किट। उसके बाद फिर 7-3-0-1 आते ही यानी आपका टेस्ट कंप्लीट हो गया। तो अगर 7-2 पहले आ रहा है तो लास्ट में जब तक 7-2 नहीं आता आपको चेक करना है, 7-3 अगर पहले आ रहा है तो लास्ट में जब तक 7-3 नहीं आता तब तक आपको चेक करना, तो उससे पता चलेगा एरर 2 एक्सेल पे है, 3 पे है या 4 पे है। इज इट ओके? ओके सर। सर ओपन सर्किट मींस व्हेदर वायर इज नॉट कनेक्टेड, इज इट? ओपन सर्किट यानी आपने उसका कनेक्शन कहीं हटा रखा है, और शॉर्ट सर्किट यानी वायर आपस में कहीं शॉर्ट हो गए। ओके, इज इट ओके? यस सर, ओके सर। और स्पीड सेंसर एरर का मतलब है यहां पे एयर गैप प्रॉपर नहीं है। चेक गैप बिटवीन स्पीड सेंसर एंड फोनिक व्हील, इज इट ओके? ओके सर, ओके सर। तो ये हम कर चुके हैं, ये ब्रीफ में डब्ल्यूएसपी फॉल्ट कोड्स जो ब्रीफ में 1-1, 2-1, 3-1, 4-1, this is the error on first axle, it is of speed sensor open circuit, this is the error on second axle, speed sensor open or short circuit, error on third axle, speed sensor open or short circuit, error on fourth axle, speed sensor open or short circuit, this is error on first axle, dump wall short circuit, error on third axle, dump wall short circuit, error on third axle, dump wall open circuit. That's all for this session. Any query, any questions? It's now time 11:30. We shall meet back by 11:45. उसमें हम air suspension and FIBA वो discuss करेंगे. ठीक है? Participants? Okay sir. Thank you. So we'll be back by 11:45. Okay. Thanks a lot for this session. Good. Thanks.